vicious. सर स्क्रीन शेयर कर सकता हूं मैं? यस शेयर कर सकते हैं अब्दुल जी, शेयर कीजिए. सर आप लोग को मेरा स्क्रीन दिख रहा है? एबल टू सी दिस? यस. सब लोग मेरी आवाज सुन सकते हैं तो प्लीज चैट बॉक्स में यस टाइप कीजिए. एबल टू हियर? यस यस. ऑल द बेस्ट, ऑल द बेस्ट. आपको पीपीटी दिख रहा है मेरा? दिख रहा है. यस यस. ओके जस्ट. तो सभी सफल ग्रुप के मेंबर्स को you are most welcome to the program called Success Through Business Growth Model. So, ye mera program hai. I just want to see that. Yeah. So, pehli, first of all, I would like to thank all the participants who are present now. In spite of Saturday, आज ज्यादातर casual day होता है, फिर भी आप लोग at least I think some 11 or 12 people are there. So I really thankful to you all for being here for this session, Success Through Business Growth Model. So before starting this, I want to share the ground rules of this session. That the ground rules are that you be in a place free from disturbance and have a notebook. I request you, please, aap ek notebook aur pen aur pencil lijiye. Jo bhi points aapko achhe dikhe, please note kijiye. Maybe it may be helpful for your business. And do not spam in a chat box. And participation is required. I hope that your participation will be there in this program. And do not disturb the other participants. The question and will be asked only in the Q&A session. Mein hi questions ko puchna hai. So let me start this session with the objective of the session. So objective of the session is the objective of this session is to understand the importance of business model and to know the most important business function. Is webinar ya is session ka objective uddesh ye hai deviyo sajano ki hame business model ka mahat importance ko janna hai aur business mein important function kaun se important function hai use hame janna hai. And to know the revenue sources, I call it as 3 C's. वो 3 C's को जानना है कि revenue कहाँ से आता है, किधर से हमारा business आप generate होता है. If ये webinar के objective ये है कि to know the 3 C's also. And third one, to know the 3 keys of a business. Business के एक if I consider business as a लॉक, एक खजाने का लॉक है, तो उसके 3 चाबी मेरे हिसाब से 3 चाबी है जो 3 कीज है वो हम जानेंगे इस सेशन में. और इस सेशन के द्वारा मैं आप सबको इनवाइट करना चाहता हूं एनरोल फॉर 360 डिग्री ट्रांसफॉर्मेशन प्रोग्राम विच आई विल अनाउंस इन द एंड ऑफ दिस सेशन. और जो भी पार्टिसिपेंट्स एंड तक रहेंगे उनके लिए दिस सेशन इज एन इन्वेस्टमेंट ऑफ टाइम. सो उसके लिए रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट के लिए आई हैव अ
स्पेशल गिफ्ट एज अ सेल्फ इवेल्युएशन, आपको सेल्फ इवेल्युएशन का एक गिफ्ट मिलेगा जहां पर आप इवेल्युएट कर सकेंगे आफ्टर दिस सेशन के व्हाट इज वेयर यू आर राइट नाउ. सो लेडीज एंड जेंटलमैन, देवी और सज्जनों, सफल ग्रुप के सभी मेंबर्स को आई वॉन्ट इंट्रोड्यूस माई सेल्फ. माई नेम इज अब्दुल बासित. आई हैव डन माई मास्टर्स इन साइंस, आई हैव डन माई एम बी ए, आई हैव डन माई एल एल बी. देन द एक्सपीरियंस दैट आई हैव इन द फील्ड ऑफ टीचिंग, सेल्स, मार्केटिंग, कंसल्टेंसी एंड एंटरप्रीनरशिप. आई एम ऑल्सो ए को फाउंडर फॉर अ स्टार्टअप कंपनी एफ टू एफ फॉर्म टू फोर. नाउ विद द हेल्प ऑफ माई कोच ट्रेनर सलमान सर, आई एम अ कोच एंड अ ट्रेनर. My aim as a coach is to train and coach more than 1 million entrepreneurs worldwide to achieve success in their dream business through business growth model. And let me thankful to Almighty God for aaj to making me wake up in the morning. And let me thank my father who is no more in this world, my mother, my all teachers from my school days till now, and my family members who have supported in every situation of my life, and all my students during my teaching tenure, and all customers and clients who have supported me, and especially last but not least, Coach Salman sir. लेडीज एंड जेंटलमैन, देवी और सज्जनों, ये प्रोग्राम किसके लिए है? फॉर होम दिस प्रोग्राम इज. ये प्रोग्राम उन लोगों के लिए है जो ऑलरेडी बिजनेस कर रहे हैं, बिजनेस के सिस्टम में हैं फॉर मोर देन 5 years, और वो स्केल अप नहीं कर रहे हैं बिजनेस में, वो बिजनेस स्केल अप नहीं हो रहा है, बट उनसे उनके कॉम्पिटिटर्स जो उनके बाद बिजनेस में आए हैं वो स्केल अप हो जा रहे हैं, वो आगे बढ़ गए हैं, वो उनका टर्नओवर, उनका रेवेन्यू जनरेशन जो है इनसे 10 गुना ज्यादा फास्ट ग्रो हो रहा है. और वो लोग जो सिस्टम में मोर देन 5 years है लेकिन उनका बिजनेस ग्रो नहीं हो रहा है, और ये प्रोग्राम उनके लिए भी है जो बिजनेस स्टार्ट किया है पिछले 2 से 3 साल में और उनका बिजनेस स्ट्रगलिंग स्टेज में है. दे आर नॉट एबल टू पे देमसेल्फ इवन द सैलरीज. दे आर पेइंग द सैलरीज टू द एम्प्लॉइज, दे आर पेइंग ऑन टाइम टू द सप्लायर्स, वेंडर्स, सबको वो लोग कर रहे हैं, कस्टमर भी हैप्पी है, बट द एंड ऑफ द डे दे आर नॉट टेकिंग एनी मनी टू देयर होम. ये वेबिनार उन लोगों के लिए भी है, और ये वेबिनार वो स्टार्टअप बिजनेस एंटरप्रेन्योर्स के लिए है जो एक पैशन के साथ स्टार्टअप बिजनेस किया है. उनके लिए ये वेबिनार इज टू सेव मनी वेयर दे कैन सेव मनी विदाउट वेस्टिंग ऑन ए रॉन्ग बिजनेस मॉडल. दे कैन सेव मिनिमम 10 लैक्स टू वॉट एवर देयर प्रोजेक्ट इज. एंड दिस वेबिनार इज फॉर द सोलो एंड सोलोप्रीनियर जो अपनी स्किल के ऊपर बिजनेस करना चाहते हैं, जो अपनी स्किल है, अपने नॉलेज को वो बेचना, उसको बिजनेस करना चाहते हैं, उसके ऊपर वो लोगों को ज्ञान बांटना चाहते हैं, वो लोगों को सर्विस देना चाहते हैं, वैसे सोलो एंटरप्रेन्योर्स के लिए भी ये प्रोग्राम है. एंड उन लोगों के लिए भी ये प्रोग्राम है जो आइडिया लेवल स्टेज में है, जिनके पास एक बेहतरीन आइडिया है बट दे डोंट नो हाउ टू स्टार्ट अ बिजनेस. तो लेडीज एंड जेंटलमैन, सफल ग्रुप के सभी मेंबर्स, दिस इज, और ये किसी भी क्षेत्र में हो सकते हैं, आप मैन्युफैक्चरिंग में हो सकते हैं, आप प्रोसेसिंग में हो सकते हैं, रियल इस्टेट हो सकते हैं, आपका
field, whatever be the field you are in, you may be in the field of trading, you may be a coach, you may be a consultant, or you may be a software designer, you may be in any field, this program is for you. Before starting, going into the main topic, I would like to bring your kind attention to a topic called Dream with Reality. I need your participation, members. I would like to ask you, what is the difference between the dream and reality? Devyo Sajjano, dream or reality mein, what is the difference? What do you think a difference? You can please type in a chat box and please, you can tell me what is the difference. I need everyone's participation here. Ram Prakash ji, Tahir Qureshi ji, and all the other members. What do you think? Yes. What do you think there is a difference between the dream and reality? I'm able to hear, kya meri awaaz aa rahi hai? Kuldeep Singh Thakur ji, Manish ji. Sri Ramlu ji, Sambhav Kumar ji, are you able to hear me? Yes, yes. Yes, okay, thank you very much. So the difference between the dream and reality is the action. Agar सपना और अपना ये रियलिटी में जो डिफरेंस है, जो डिफरेंस बना सकता है वो एक्शन है. अगर आप एक्शन लेते हैं तो आपका ड्रीम रियलिटी में बदल सकता है. आपको हर अपॉर्चुनिटी पे आपको एक्शन लेना पड़ता है, और वो एक्शन भले ही छोटा छोटा क्यों ना हो, वो छोटा छोटा स्टेप क्यों ना हो, अगर आप एक्शन लेंगे तो आपका ड्रीम रियलिटी में कन्वर्ट हो सकता है. Then my next question to all of you is, are you a hard working businessman or a smart working businessman? Iske liye is so hard working, what is the difference between a hard working businessman and a smart working businessman? Kya difference hota hai? Iske liye hame हार्ड वर्किंग की परिभाषा को समझना होगा. वी हैव टू अंडरस्टैंड व्हाट आर द ट्रेट्स ऑफ द हार्ड वर्किंग. व्हेन अ पर्सन विल वर्क हार्ड, कब बिजनेसमैन हार्ड वर्क करने लगता है? व्हेन ही डोंट हैव अ प्लान, उसके पास एक प्लान नहीं होता है. ही वर्क्स, ही जस्ट गो ऑन बेस्ड ऑन हिज मार्केट फ्लो. मार्केट में एक फ्लो चल रहा है, इसके हिसाब से उसने भी जो है बिजनेस कर रहा है. बट आफ्टर सम टाइम ही विल स्ट्रगल अ लॉट. वहां से हार्ड वर्क स्टार्ट हो जाता है, बिकॉज ही डोंट हैव अ प्लान, और मे बी ही डोंट हैव अ नॉलेज टू सर्टेन एक्सटेंट. उसके पास नॉलेज नहीं होता है, और ही डोंट हैव अ स्किल्स टू रन अ बिजनेस. थोड़े इंस्टेंस में ऐसा होता है, उनके पास प्लान होता है, नॉलेज होता है, और स्किल्स भी होते हैं, बट दे डोंट हैव अ प्रॉपर मॉडल. एक बिजनेस मॉडल नहीं होता है वहां पर. इन स्पाइट ऑफ हैविंग द प्लान, नॉलेज एंड स्किल्स, दे डोंट हैव अ मॉडल टू वर्क ऑन. वहां पर भी उनका बिजनेस हार्डवर्क में बदल जाता है. सो दैट दे नीड लॉट ऑफ हार्डवर्क देयर एज वेल टू डू द बिजनेस, बिकॉज दे डोंट हैव अ मॉडल टू वर्क ऑन. ये भी सिचुएशन होता है, उनके पास प्लान होता है, नॉलेज होता है, स्किल होता है, और मॉडल भी होता है, बट दे डोंट हैव अ राइट गुरु टू गाइड, दे डोंट हैव अ कोच टू गाइड. फॉर बिग कंपनीज लाइक रिलायंस एंड टाटाज, दे हैव
the consultants in all the segments, they will guide them and the business grows. But for a business like us, we need somebody, a coach to guide, and so that we can grow hard and fast. हमें एक हार्डवर्क की एक गलत धारणा बचपन से डाली जाती है, एक मिथ है हार्डवर्क का. What is that myth? अगर आपको जानना है तो please type in the chat box that you want to know. हमें बचपन से ये सिखाया जाता है कि the more you work hard, the more successful you be. ये एक मिथ है, ये एक गलत धारणा है कि हम जितना ज्यादा हार्डवर्क करेंगे उतना ज्यादा सक्सेसफुल बनेंगे. लेकिन सच्चाई ये है, द ट्रूथ इज द मोर स्मार्ट वर्क यू डू द मोर सक्सेसफुल यू बिकम. द मोर स्मार्ट वर्क यू डू द मोर सक्सेसफुल यू बिकम. अगर आप इस स्टेटमेंट से अग्री करते हैं तो प्लीज चैट बॉक्स में अग्री टाइप कीजिएगा. यहां पर if you agree with this, please type agree in the chat box. The more smart work you do, the more successful you become. This is the actual truth that aapko smart work karna hai agar aapko safal hona hai to. Then smart work ka bhi ek galat dharna hai. Bahut sare log smart work ko shortcut samajhte hain, ki shortcut mein kaam karne ko smart work samajhte hain. But ऐसे बहुत सारे बिजनेसमैन हैं जिन्होंने शॉर्टकट अपनाया और कुछ पल के बाद वो बैंकरप्ट हो गए हैं, उनको कंट्री छोड़ना पड़ता है और उनके बिजनेस को सीज हो जाते हैं. तो बिजनेस में स्मार्ट वर्क इज नॉट शॉर्टकट, शॉर्टकट इज टेम्पररी. ये टेम्पररी होता है, इट्स नॉट अ लॉन्ग टर्म. तो हाउ टू बी अ स्मार्ट, how to be a smart, because smart ka to definition aap sabko pata hai. Smart is specific, measurable, achievable, realistic and time bound. To har businessman ko apne dream ko specific goals mein measurable, jo measurable hai, achievable hai, which is realistic and time bound mein convert karna hai. And to achieve your dream, you have to set your smart goals, business goals into 12 months, 18 months, 3 years, 5 years, 8 years, 10 years, 25 years. When I say 25 years, aapko ye cheez dhyan mein rakhna hai ki when you are working in a business, you are working for generations. You are not working for yourself. When you are working in a job, you are working for yourself. अब जब जॉब करते हैं, आपके 50 इयर्स एज होने के बाद आपका करियर खत्म, आपकी जॉब आपके जनरेशंस को नहीं मिलेगी. बट ये बिजनेस इट कैन बी हैंडओवर टू योर नेक्स्ट जनरेशन हु कैन स्टार्ट फ्रॉम देयर. सो यू हैव टू हैव अ लॉन्ग टर्म गोल फॉर दिस. आई होप यू आर विद मी ऑन दिस. सो इफ यू आर विद मी प्लीज type chat with me or at least me. Mera dusra sawal hai ki are we the king of our business, are we the slave of our business? Kya hum hamare business ke king hai ya hum hamare business ke slave ban gaye hain? Jaisa Alibaba mein jaisa genie hota hai jo हर चीज, हर सामर्थ्य रखने के बावजूद भी वो स्लेव होता है. तो हमें इसको समझने के लिए पहले किंग और स्लेव की परिभाषा को समझना है. वी शुड नो व्हाट आर द क्वालिटीज ऑफ अ किंग एंड व्हाट आर द क्वालिटीज, व्हाट आर, आई कांट से द क्वालिटी, व्हाट आर द डिफेक्ट्स इन अ स्लेव. एंड अ किंग इज अ लीडर. जो किंग होता है वो लीडर होता है. He is a good leader. He leads the people. A king is an action taker. He takes the action whenever it is required. A king is a risk taker.
A king is always a learner. A king is open-minded. And a king is a good planner. And a king always works on a model. जो भी राजा होते हैं वो अपने अपने मॉडल पे काम करते हैं, अपने राज्य का एक मॉडल वो बनाते हैं, मिट्टी से बनाते हैं। आपने बाहुबली फिल्म में भी देखा होगा, वहां पर वो वार लड़ने से पहले एक वार का मॉडल बनाते हैं, उस पे वो लोग वर्कआउट करते हैं, फिर मैदान में जंग के लिए आते हैं, युद्ध के लिए आते हैं। और ए किंग इज एन अचीवर बिकॉज ही वर्क्स ऑन ए मॉडल, ही इज ऑलवेज एन अचीवर। Whereas a slave का एक गलत धारणा ये है कि the people who are working as a laborers, we should never call them as a slave. We should always respect the dignity of labor. जो employees होते हैं वो कभी slave नहीं होते हैं, but they are the backbone of any business. We should always respect the employment. Employment is not a slave. The slave का definition हर dictionary में अलग है। When a slave is given an opportunity to become a leader, he becomes a bad master. A slave is not an action taker, he is a procrastination. He does a procrastination. वो अपने काम को टालता है, वो काम नहीं करता है, वो action नहीं लेता है, वो उसको postpone करता है। Slave is not a risk taker, he is always a fearful. वो हमेशा अपने डर में रहता है कि कोई उसका एक डर होता है। And slave is not a learner, he is an arrogant. वो समझता है कि उसको बहुत कुछ मालूम है, तो that is called as slavery. And addiction is a slavery. So like a drug addict is a slave of a drug. Any slave, he is addicted to his habits, his customs, beliefs. It is an addiction, that is a slavery. And a slave is those who have a short-term goal and who surrenders to the situation. So, group Safal Group ke sabhi members, I hope you have got the definition of a king. A king ke qualities kya hote hain? On slave ke. Now, please, you tell me, do you want to be a king of your business? Ke aap apne business ke king banna chahte hain? Kyunki a king wo hai, jo leader hai, action taker hai, wo learner hai, wo open-minded hai, aur wo ek model pe kaam karta hai, aur wo ek achiever hai. अगर आप अपने बिजनेस के किंग बनना है तो आपको भी इन लीडरशिप क्वालिटीज, जो किंग के जो क्वालिटीज होते हैं, अगर आप ये सब है और आपके पास एक बिजनेस मॉडल है तो आप एक अचीवर रहेंगे। सो नाउ लेट मी इंट्रोड्यूस यू दैट वी हैव टू वर्क ऑन ए बिजनेस मॉडल। Business model, what do you think? What is a business model? If you want to tell, please, what do you know or what do you have an idea of when I say business model, please type it in a chat box. I hope Safal Group ke sab members presentation sun rahe hain. They are able to get the things. Can they unmute their and tell, are you able to get the things? Yes. Are you with me? Yes, sir. Yes. So business model, जब हमको बताया जाता है, जब कभी भी ये शब्दावली का use होता है, तो हम घबरा जाते हैं कि ये किस चिड़िया का नाम है। What is this complicated thing? Because business, let's see, what is the business model we know? Market mein business model
किसको बताया जा रहा है या थियोरेटिकल बिजनेस मॉडल. लेट मी शेयर इफ यू अलाउ मी और गिव अस परमिशन आई विल शेयर वन स्टोरी विद यू विच हैज हैपेंड विद मी. दैट बिजनेस मॉडल जो थियोरेटिकल है और मार्केट में बहुत सारे लोग या यूनिवर्सिटीज में पढ़ा रहे हैं, वो बिजनेस मॉडल को मार्केटिंग, सेल्स, ऑपरेशन, ह्यूमन रिसोर्स, आरएनडी, फाइनेंस एंड अकाउंट्स एंड मैनेजमेंट के नाम से पढ़ा रहे हैं. आई एग्री दीज आर द फंक्शंस ऑफ द बिजनेस, बट दिस इट अ दिस इज प्योरली अ थियोरेटिकल बिजनेस मॉडल. दिस इज नॉट एट ऑल अ प्रैक्टिकल बिजनेस मॉडल. I would like to share my story. I have done my master's in physics in 2014. Then I took a job of assistant sales professor in engineering college. But anyhow, I am not able to digest that being a youngster working for 3 hours and getting a decent salary, there is something which I want to do better in my life. Then I left a job after 1 year and I joined MBA in the reputed university in Hyderabad, that is Usmania University, with the only intention to study MBA was to do business. And वहाँ पर मुझे marketing, sales, operations पढ़ाया जाता है और मुझे सेकेंड ईयर में ये ऑप्शन दिया जाता है कि यू हैव टू चूज वन ऑफ द सब्जेक्ट्स. आपको मार्केटिंग स्पेशलाइजेशन लेना है या ह्यूमन रिसोर्स या फाइनेंस एंड अकाउंट्स. आई वाज वंडर मुझे बिजनेस करना है ना कि मार्केटिंग का स्पेशलाइजेशन करना है, बट देयर वाज नो ऑप्शन सो आई हैव टू टेक मार्केटिंग. जब मैं एमबीए करके बाहर आया मार्केट में तो आई वॉज नॉट हैविंग एनी आइडिया, सो आई थॉट लेट मी डू जॉब टू गेट सम एक्सपीरियंस. सो आई स्टार्टेड माई कैरियर एज ए असिस्टेंट मार्केटिंग मैनेजर. वहां पर मैंने मार्केटिंग के ग्राउंड रियलिटीज को देखा है. देन आई वेंट इन टू द सेल्स इन द बिग रेप्यूटेटेड कंपनीज. आई वर्क विद मर्सिडीज बेंज, अ जर्मन मैन्युफैक्चरर. Then I worked for Jaguar Land Rover after Ratan Tata ji took over. I happened to get an opportunity to work for them as well. तो कहीं पर भी मुझे business करने का experience नहीं मिला है. Nobody told me, neither I have learned it in the job, even though they are doing a business. ये मार्केटिंग और सेल्स का जो जाल में ही बिजनेसमैन फंस जाता है और ये प्योरली थियोरेटिकल है और इसमें सक्सेस का जो परसेंटेज है दैट इज वेरी फ्यू. बिजनेस तो चलता है लेकिन उसका कन्वर्शन बहुत कम होता है. फिर ये थियोरेटिकल मॉडल के बेसिस पे आपको सेल बढ़ाने के लिए मार्केटिंग बढ़ाना पड़ता है. जब मार्केटिंग करते हैं तो लीड्स आते हैं तो फिर उसका कन्वर्शन आपको नहीं होता है, बिकॉज आपका बिजनेस मार्केटिंग और सेल्स के फाउंडेशन पे बना है. जबकि जो सक्सेसफुल बिजनेस है, आई कैन गिव यू द एग्जांपल ऑफ एप्पल, आई कैन गिव यू द एग्जांपल ऑफ ओला, उबर, आई कैन गिव यू द एग्जांपल ऑफ जोमैटो, स्विगी. ये इन इस थियोरेटिकल बिजनेस मॉडल पे इनका बिजनेस नहीं बना है. दे हैव क्रिएटेड अ लाइट एसेट बेस्ड मॉडल, बिजनेस मॉडल, जहां पर इफ आई गिव एन एग्जांपल ऑफ ओला कार्स, उन्होंने बड़ी फैक्ट्री नहीं लगाई है, उन्होंने करोड़ों रुपए का इन्वेस्टमेंट नहीं किया है, उन्होंने एक सॉफ्टवेयर बनाया है जहां पर they have spent just mostly hardly a 10 lakhs to 25 lakhs and with a proper business model, ek
प्रैक्टिकल बिजनेस मॉडल को उन्होंने इम्प्लीमेंट किया है और विदाउट इन्वेस्टिंग करोड़ ऑफ रुपीज वो बिलियन और ट्रिलियन के श्रेणी में आ गए हैं. दे केम इनटू दैट सेगमेंट, दे हैव ग्रोन वेरी फास्ट वेयर अदर बिजनेस हु हैव इन्वेस्टेड हंड्रेड्स ऑफ करोड़ ऑफ रुपीज आर नॉट एबल टू मेक दैट काइंड ऑफ रेवेन्यू और प्रॉफिट्स वेयर दीज काइंड ऑफ मॉडल्स हैव मेड. ये क्यों होता है अगर आपको जानना है तो प्लीज टाइप इन द चैट बॉक्स दैट यू वांट टू नो. देन व्हाट इज अ प्रैक्टिकल बिजनेस मॉडल. इफ यू आर रियली इंटरेस्टेड लेडीज एंड जेंटलमैन प्लीज नाउ ओपन योर बुक्स, यू ट्राई टू टेक डाउन द नोट्स बिकॉज दिस इज व्हाट, फॉर दिस व्हाट यू हैव इन्वेस्टेड योर टाइम. ए प्रैक्टिकल बिजनेस मॉडल में वन मेन फंक्शन होता है, थ्री सीज होते हैं जो रेवेन्यू क्रिएट करते हैं और थ्री कीज होते हैं जो बिजनेस मॉडल, जो बिजनेस का जो ताला होता है खजाने का, उस ताले के लिए मेरे हिसाब से एक तीन चाबी लगते हैं जो बिजनेस के खजाने को अनलॉक करते हैं. थ्री कीज एज इंपॉर्टेंट टू अनलॉक द बिजनेस चैलेंजेस. Let us go in deep to understand what is this main function, what are these three C's of the revenue model, जो revenue create करते हैं, ये कौन से C है, what is this, ये कौन से तीन C है जो revenue create करते हैं और ये कौन से तीन keys है जो आपका business के challenge को unlock करते हैं. So if you are ready, please type in the chat box ready so that I can move ahead. Are you ready, ladies and gentlemen? Rajiv ji, Ram Prakash ji, Rutuja Pat and Sakshi Singh ji, Sambhav Kumar ji, kya aap ready hain? If you are ready, please ready with your notes to take down the points. Ready, boss, ready. Thank you very much, Mr. तो सब में पहला स्टेप बिजनेस मॉडल में आता है, व्हाट इज अ की एक्टिविटी. वी इंस्टेड ऑफ कॉन्सेंट्रेटिंग ऑन मार्केटिंग एंड सेल्स, वी हैव टू फर्स्ट कॉन्सेंट्रेट ऑन व्हाट इज अ की एक्टिविटी दैट आई हैव टू डू इन अ बिजनेस. मेरी ऐसी क्या एक्टिविटी है एंड व्हाई आई एम डूइंग दिस. What is that key activity that is made you to start a business? आप product manufacturing हो सकती है, आपके service हो सकती है, आपका online course हो सकता है, आपका software हो सकता है, आपका consultancy हो सकता है, आप real estate में आप consultant है या आप एक trainer है. तो आपको पहले आपकी एक्टिविटी पे काम करना है कि आप ये एक्टिविटी क्यों कर रहे हैं, व्हाई यू आर डूइंग दिस एक्टिविटी. फॉर एग्जांपल, इफ आई टेक माय ओन एग्जांपल दैट व्हाई, व्हाट इज दैट की एक्टिविटी दैट आई एम डूइंग हियर इन माय कोचिंग मॉडल. तो मेरा की एक्टिविटी है जो मेरा कोर्स जो है, दैट इज माय बिजनेस ग्रोथ मॉडल. That is my key activity. And why I am doing this? Because this is the most practical business activity where you can, where I can make people understand that this is the most practical activity, the course hai jahan par business model hai, wo is pe kaam kar sakte hain. I have a clarity of my activity. तो आपको एज ए बिजनेसमैन यू शुड हैव अ क्लियर क्लैरिटी ऑन अ की एक्टिविटी, कि आपकी जो भी की एक्टिविटी है उस पर आपको क्लैरिटी रहना चाहिए. तो यहां पर आपको क्लैरिटी लेना है, आपको क्वेश्चन करना है कि व्हाई दिस, व्हाट इज दैट, व्हाई दिस प्रोडक्ट, व्हाई दिस सर्विस, व्हाई दिस सॉफ्टवेयर.
जब आपकी क्लैरिटी आएंगी आपकी की एक्टिविटी पे, तो आपका पहला स्टेप वहां पर बिजनेस का स्टार्ट हुआ है. यू आर इन द बिजनेस ऑफ 5 years और मोर देन 5 years, बट आपको आपका की एक्टिविटी का क्लैरिटी नहीं है. दैट इज अ रीजन यू आर नॉट एबल टू स्केल अप. यू आर स्ट्रगलिंग इवन आफ्टर 3 years ऑफ रनिंग अ बिजनेस, नॉट एबल टू पे फॉर यूर सेल्फ बिकॉज यू आर नॉट हैविंग एन क्लैरिटी ऑन द की एक्टिविटी. अगर आप एक स्टार्टअप है तो आपको बिजनेस को में पैसे लगा के लॉस होने से पहले आपको ये क्लैरिटी लेना है कि मेरी की एक्टिविटी क्या है. जैसा एप्पल, आई लेट अस गिव मी अ मोस्ट प्रैक्टिकल एग्जांपल, एप्पल की एक्टिविटी क्या है. इफ यू प्लीज टेल मी और टाइप इन द चैट बॉक्स व्हाट इज द की एक्टिविटी ऑफ एप्पल और व्हाट इज द की एक्टिविटी ऑफ ओला कार्स. आर दे मैन्युफैक्चरिंग द कार्स, आर दे रनिंग अ ट्रांसपोर्ट बिजनेस और व्हाट इज देयर की एक्टिविटी. दे हैव अ क्लैरिटी ऑफ देयर की एक्टिविटी. दैट्स द रीजन दे आर एबल टू स्केल अप द बिजनेस वेरी फास्ट. आपको क्या करना है, आपका अगर क्लैरिटी है देन यू विल नॉट डू अदर थिंग्स. एप्पल को मालूम है उसको क्या करना है, उसको डिजाइन करना है, उसको R&D करना है, ना कि मैन्युफैक्चरिंग नहीं करना है उसको. ही नोज, एप्पल पीपल नोज व्हाट इज द की एक्टिविटी दे हैव टू डू एंड दैट इज द रीजन एप्पल इज द नंबर वन ब्रांड इन द मार्केट. ओला, दे नो व्हाट इज द की एक्टिविटी दे have to do and what are the other things they should not do. Zomato now in the stock market mein aa chuka hai, within a very short span mein Zomato aa chuka hai. Lockdown mein ek incident hua hai jahan par uska service boy jo parcel hota hai wo usme se kuch food item nikal ke khata hai aur wo video viral ho jata hai, but still Zomato डरा नहीं है, उसका उसका मनोबल गिरा नहीं है, बिकॉज उसको पता है उसका की एक्टिविटी क्या है और उसका जरूरत कितना है मार्केट में. तो लेडीज एंड जेंटलमैन, देवी और सज्जनों, अगर एज ए बिजनेसमैन इफ आई डोंट हैव क्लैरिटी ऑन व्हाट इज द एक्टिविटी आई शुड डू एंड व्हाट आर द एक्टिविटीज आई शुड नॉट डू in order to scale up the business, in order to concentrate on the quality of my product, services, consultancy or course. I hope you have got the clarity on this. If you have got the clarity, please type in the chat box clarity, or you can say you have got the clarity on this. Then there is a second step in the business which is most important function. मैंने जब business model का introduction दिया था तो उसमें मैंने लिखा था one important function, वो function यही है. यहाँ पर हमें value proposition के ऊपर काम करना है. हमको clarity लेना है कि हमारा product क्या value proposition create कर रहा है. And this is the master key for all the problems in a business. जो बिजनेस में जो भी प्रॉब्लम्स आ रही हैं, वो इन सब का मास्टर की है. अगर आपका कस्टमर आपसे डिस्काउंट ज्यादा मांग रहा है तो उसकी वजह यही है कि आपका वैल्यू प्रोपोजिशन नहीं है. आप उसको बता नहीं पा रहे हैं कि आपके प्रोडक्ट सर्विस या आपके कोर्स का क्या वैल्यू प्रोपोजिशन है, क्या वैल्यू उसको मिल सकता है. बिकॉज यू as a businessman you have never done the work on value proposition. Is function pe nahi kaam kiya hai. Let me tell you, in all the corporate businesses, whether it is Reliance or Tata's or Microsoft or Infosys, there is a separate team which works on the value proposition and they directly report to the owner of the company. They always work on the value proposition. ये business का important function है.
ये बिजनेस, इससे आपका बिजनेस के सारी समस्याएं दूर हो जाती है। आपका सेल, आपका कस्टमर डिस्काउंट मांगे बगैर आपका प्रोडक्ट खरीदता है, जिस तरह से स्विगी जोमैटो या अमेजोन फ्लिपकार्ट पे कस्टमर्स बगैर सेल्स के वो लोग खरीदने जाते हैं। नोबडी, हैव यू एवर सीन एनी जोमैटो गाय केम टू योर होम टू सेल अ प्रोडक्ट्स? क्या आप में से किसी के पास जोमैटो का सेल्स का बंदा आया है कभी जोमैटो का प्रोडक्ट बेच ले? आई बिलीव इट्स नॉट, नोबडी केम, बिकॉज दे नो देयर वैल्यू प्रोपोजिशन। बिकॉज अगर आप अपने बिजनेस पे, फॉर एग्जाम्पल इफ आई टेल मी अबाउट माई वैल्यू प्रोपोजिशन, मेरे बिजनेस मॉडल में एज ए कोच वॉट इज अ वैल्यू प्रोपोजिशन दैट आई will be going to give it to my target customer is that I can to my target customers, मैं जो struggling stage में business में है उनको मैं survival stage में लेके जा सकता हूँ मेरे business model, growth model के जरिए से। Those business जो already 5 years से ज्यादा business में है but they are not scaling up, for them my value proposition is that I can take them to a scale up is very quickly. If we work on a business model, we can scale up. That is a value proposition for those segment of customers. For a startup company, my value proposition is I can save their money getting loss on investing on the unnecessary things by working with them on a value proposition. For the person who is working as a coach, I can save him his marketing cost, because bahut sara paisa marketing pe jata hai Facebook pe, because we don't understand the value proposition of our course, we underestimate. Then in our presentation we give one course ka ek value dete hain, fir usko ghatate hain, fir ek value dete hain, fir ghatate hain, because we never worked on a value proposition. So ladies and gentlemen, you have to work on your value proposition, and it is not that nobody is working in the international business. Bahut sare maine German companies jinke sath maine kaam karne ka avsar mila hai, they always work on the value proposition. And mere ek German ke trainer the, unhone bataya ki वैल्यू प्रोपोजिशन ही बिजनेस का एकमात्र मास्टर की है, जिससे बिजनेस के सभी प्रॉब्लम्स दूर होते हैं। अगर आपके प्रोडक्ट का वैल्यू प्रोपोजिशन कस्टमर को मालूम हुआ, ही विल नॉट आस्क फॉर अ डिस्काउंट, ओनली चांस इज देयर ही मे पोस्टपोन द परचेज, बट ही विल नेवर आस्क फॉर अ डिस्काउंट। इफ यू गॉट द क्लैरिटी ऑन दिस, please type in the chat box the clarity. Let me move to the third step, customer segmentation. ये वो C है जिन तीन C के बारे में मैं आपको introduction में बात किया था. This is one of those three C's, customer segment. जब आपके product के ऊपर काम किया है, आपके एक्टिविटी पे काम किया है, आपके सर्विस पे काम किया है, कि व्हाट इज दैट योर प्रोडक्ट सर्विस और योर कोर्स या योर कंसल्टेंसी इज गोइंग टू डू, एंड व्हाट वैल्यू प्रोपोजिशन, आपको वैल्यू प्रोपोजिशन आपको पता चल गया है, क्लैरिटी आ गया है कि वैल्यू प्रोपोजिशन आपका क्या है, देन इट इज इजी फॉर यू टू आइडेंटिफाई योर कस्टमर। कस्टमर सेगमेंटेशन में आपका रोल होता है कि आपके कस्टमर को आइडेंटिफाई करें बेस्ड ऑन द वैल्यू प्रोपोजिशन। आप अपने कॉम्पिटिटर का कस्टमर सेगमेंट कॉपी नहीं करेंगे। नॉर्मल प्रैक्टिस ये हो रहा है बिजनेस में, वेर एवर द कॉम्पिटिशन इज सेलिंग वी आर ऑल्सो गोइंग देयर एंड वी आर इन अ रैट रेस। वो डिस्काउंट 10% दिया मैंने 15%, then he goes for 20%, 30%,
the race never ends. And the winner is a customer and the biggest loser is a businessman. तो यहां पर हमारा रेवेन्यू जनरेट होना बंद हो जाता है अगर हम कस्टमर सेगमेंटेशन हमने प्रॉपर कस्टमर का सेगमेंट नहीं किया तो यहां से हमारा प्रॉब्लम स्टार्ट होता है बिकॉज वी इफ यू गो एंड गिव ऑफर राइट प्रोडक्ट टू और रॉन्ग कस्टमर देन इन स्पाइट ऑफ यू गिव 90% डिस्काउंट ही विल नॉट टेक ही विल गिव यू thousands of reasons of not taking your product. And if you start explaining him, it is your waste of your resources. And the biggest resource for a businessman is his time. अगर आप एक course को design किए हैं, अगर आप coaching कर रहे हैं, तो आपको value proposition की clarity के बाद आपका niche customer कौन है, इसके पे काम करना होगा कि आपका कस्टमर का डेमोग्राफिक फीचर्स क्या है, कस्टमर का कैसा दिखता है, कैसा है कस्टमर, उसके कैसा बिहेवियर रहता है, हाउ ही लुक्स, व्हाट इज हिज एज ग्रुप, क्या वो 18 से 50 साल की उम्र के बीच में है, एज ग्रुप में है, क्या वो क्रिकेट में इंटरेस्टेड है, क्या वो फुटबॉल में इंटरेस्टेड है, इज ही इंटरेस्टेड इन गोल्फ, is he interested in any which kind of movies he watch, these all the things big corporates will they have a particular group of I say experts who work on the customer segmentation and they find out the niche of their product. For example, Hyundai want to launch their car in the Indian market. They came for 1 year. They have done the customer segmentation ko unhone identify kiya hai. Then they have launched the car with the brand ambassador Shah Rukh Khan. Jab unhone market in India mein enter kiya hai, unka niche customer between the age of 21 to 50 years tha. और उन्होंने शाहरुख खान को इसलिए ब्रांड एम्बेसडर बनाया इसलिए क्योंकि उनका निश कस्टमर का नेचर वो ज्यादा यंग एज में थे और उनका जो स्वभाव था इससे मैच करता था तो उन्होंने सो व्हेन यू वर्क ऑन योर कस्टमर सेगमेंटेशन के वो उसकी मेंटेलिटी कैसा है उसका एज ग्रुप कैसा है एंड दिस कैन बी डन विद अ साइंटिफिक प्रोसीजर ये हमारे 360 डिग्री ट्रांसफॉर्मेशन कोर्स में हम यही बताते हैं कि आपके कस्टमर सेगमेंटेशन को साइंटिफिक प्रोसीजर से कैसे आप आइडेंटिफाई कर सकते हैं एंड दिस इज द प्राइमरी सोर्स ऑफ योर रेवेन्यू अगर आपने आपके कस्टमर को सेगमेंटेशन को आइडेंटिफाई कर लिया मींस आपने रेवेन्यू का पहला यू हैव अचीव्ड योर फर्स्ट माइलस्टोन जैसा एप्पल हैज देयर ओन सेगमेंटेशन ऑफ कस्टमर्स जोमैटो हैज देयर ओन सेगमेंटेशन ऑफ कस्टमर्स ओला हैज देयर ओन सेगमेंटेशन ऑफ कस्टमर्स वो हर एक के लिए काम नहीं करते हैं लाइक let me share one story with you if you give me a permission here if I'm not taking much of the time maine ola ka ka dekha hai airport pe hyderabad airport pe when I was waiting for my brother to come and pick up me wahan par ek family abroad se aayi thi unke paas bahut sara luggage tha aur unhone ola ko book kiya tha बट वहां पर ओला का ड्राइवर और उनमें बीच में आर्ग्यूमेंट हो रहा था कि ओला की पॉलिसी में ज्यादा लगेज अलाउड नहीं है ओनली अ लिमिटेड लगेज इज अलाउड उसने अपना ओला का बुकिंग कैंसिल किया जब लोकल जो टैक्सी वाले होते हैं व्हेन ही अप्रोच्ड
लोकल टैक्सी वाले के पास इस फैमिली के लिए सोल्यूशन था. वॉट आई वॉज ट्राइंग टू ऑब्जर्व देयर दैट हाउ दिस लोकल टैक्सी पर्सन वॉज ट्राइंग टू डील विद दिस फैमिली. उसने बोला सर जितना ओला ने आपको चार्ज किया है मैं भी उतना ही चार्ज करूंगा, बट आपका सामान ओला ने नहीं लिया मैं लूंगा, बट बैग के ऊपर 20 रुपए लगेगा. सो द व्हाट थिंग द थिंग आई वांट टू टेल यू दैट ओला इज नॉट सर्विंग एवरीबडी. Everybody is not Ola's customer. Ola has a specific image of their customer. वो एक से दो बैग लेके टैक्सी में बैठेगा और वो अपने डेस्टिनेशन को जाएगा. So they have defined their customers. So likewise, if we have a clarity on our customer segmentation, and this can be done on a very scientific way, if you achieve this, कस्टमर सेगमेंट के इसको अचीव आपने कर लिया है, देन यू हैव अचीव्ड योर फर्स्ट. सो आई होप यू हैव गॉट द क्लैरिटी ऑन दिस कस्टमर सेगमेंट एंड हाउ इट इज गोइंग टू कंट्रीब्यूट टू योर रेवेन्यू जनरेशन. फोर्थ स्टेप है आपका चैनल. यहां पर स्पेलिंग मिस्टेक मैंने लिखा है. चैनल इज अ सेकेंड सी ऑफ 3 C's. जब आपका प्रोडक्ट का क्लैरिटी आपको मिला है और व्हाट काइंड ऑफ वैल्यू प्रोपोजिशन आपका प्रोडक्ट दे रहा है उस पे आपको क्लैरिटी जब आता है एज ए बिजनेसमैन, तो आप आपका निश कस्टमर को आइडेंटिफाई कर लेते हैं, देन आपका कस्टमर को रीच होने के लिए किस चैनल से रीच होना है दैट आल्सो बिकम्स वेरी इजी. आई विल गिव यू एन इंस्टेंस. अगर आपने कस्टमर को आइडेंटिफाई नहीं किया है, लाइक दैट आई हैव एक्सपीरियंस वन कोच, वो कनाडा से एक ऑनलाइन कोचिंग ऑफर कर रहा था फेसबुक पे. मैंने उसका एड देखा और 99 रुपीज पे कर मैंने उस कोर्स को ज्वाइन कर लिया. लेकिन जिस दिन वो कोचिंग था उस दिन मैं क्या देखता हूं कि there are more than thousands of participants, nearly 1800 participants थे और पूरा हंगामा था. It was very difficult for that coach who is taking the classes from Canada. 1800 लोग आ गए थे उस प्रोग्राम में, which is in fact is a good thing. अगर किसी के वेबिनार में 1800 participants है, do you think is it right or wrong? Is it a good thing or a bad thing? Please type in the chat box if it is a good thing or a bad thing. Of course, it is a good thing. But वहाँ पर बहुत सारे ऐसे members, participants थे जो chat में spam कर रहे थे. वो लोग अपने business के link डाल रहे थे. वो spam कर रहे थे. वो गलत-गलत advertisement कर रहे थे. तो उसको प्रोग्राम को स्टॉप करना पड़ा और 5 मिनट्स या 10 मिनट्स के बाद फिर वो उसने दूसरी लिंक भेजा व्हाट्सएप ग्रुप पे. वहां पर सिर्फ 900 लोग आए. 50% लोग को उसने निकालना पड़ा और वो अनाउंस करता है नेक्स्ट 10 मिनट्स के बाद दैट आई हैव रिफंडेड दैट 900 पीपल देयर मनी. I don't want this type of people in my webinar. Devya Sajjano, ये क्यों हुआ है? Why this happened? आपको क्या लगता है ये क्यों हुआ है? You can type in a chat box. What went wrong with this gentleman? He is a coach. He is offering one course, and he got 1800 participants in his webinar, and after half an hour. Is not able to manage this crowd. He switch off the webinar and after 10 minutes he shares a link in a WhatsApp group to join again where I can see only 900 people out of 1800. 50% usne screening kiya hai aur jaisa hi usne 10 minute ke baad course jo online course webinar start kiya hai usne announcement ye kiya hai ki 900 logo 900 members ka maine refund kar diya hai.
and I don't want the people who are not serious who do spam. पहली बात तो why this happened? Because he used a wrong channel to communicate about the course so that he got lot of garbage on his because he don't have a clarity of his niche customer and he assumed that everybody is his customer then he started using different channels like then later on I come to know that this guy also done an advertisement on an Instagram he has done an advert I have joined his course based on the Facebook ad but there are people those 900 people have joined his webinar from the channel which he has used is a Instagram wo Instagram ke madhyam se wo customers ko reach kiya tha usko wahan par success bhi mili thi customers aaye bhi the us pe webinar pe but that has created a mess they are not their right customer तो आपका अगर कस्टमर का क्लैरिटी आपको ये रहेगा तो आपको उस कस्टमर को रीच करने का माध्यम की भी क्लैरिटी मिल सकती है तो यहां पर सेकंड सी वेयर यू कैन सेव योर मनी एंड जनरेट लॉट ऑफ रेवेन्यू इज द चैनल दैट यू आर यूजिंग टू रीच योर कस्टमर चैनल एक माध्यम है बिकॉज वी आर राइट नाउ इन ए एरा हम वो सिचुएशन पे है वो टाइम पे है जहां पर हमें कस्टमर हमारे वर्ल्ड में कहीं विश्व में कहीं पर भी हो सकता है ही कैन बी एनीवेयर इन द एनी प्लेस ऑफ द वर्ल्ड इट इज नॉट नेसेसरी दैट ही हैज टू कम टू योर शॉप और योर शोरूम और योर प्लेस एंड बाय द प्रोडक्ट्स ही कैन बाय इट फ्रॉम एनीवेयर वी हैव टू क्रिएट दैट काइंड ऑफ ए चैनल चैनल क्या होता है चैनल का डेफिनेशन क्या है ये माध्यम है जिस माध्यम के द्वारा आप अपने कस्टमर को रीच होते हैं अगर आपका कस्टमर सही है आपने सही चूज किया है अगर आपने सही चैनल यूज किया है तो आपको सेल्स करने की जरूरत नहीं है सेल्स विल हैपन ऑटोमेटिकली लाइक व्हाट इज हैपनिंग ऑन Zomato नो Zomato गाय विल कम टू योर होम एंड आस्क फॉर अ सेल नो Amazon गाय विल आस्क यू Come and ask for a sale. No Apple का salesman कभी आपके घर पे नहीं आएगा sell करने के लिए ऐसे world के बहुत सारे coach है online coach है जिनकी coaching के लिए waiting period है We have to wait for their tenure. उनके appointment के लिए हमें wait करना पड़ता है ऐसे doctors है जिनके पास हमें जाने के लिए अपॉइंटमेंट नहीं मिलता है तो वी हैव टू रियलाइज दैट आर वी आर आवर बिजनेस इज ऑल्सो डूइंग द सेम थिंग व्हेन यू हैव अ राइट चैनल यू नीड नॉट टू हैव डू द सेल्स सेल्स इज एन ऑटोमेशन हियर सेल्स ऑटोमेटिकली होता है यहां पर आपको सेल की चिंता करने की जरूरत नहीं है And I am giving you the example of Apple. They use the perfect channel to reach. They use the perfect channel to reach the customers, their niche customers. Apple का ad आएगा luxury magazine में. Apple का ad आएगा एक ऐसे app जो luxury app है, उसमें उसका ad आएगा ना के Facebook पे ना के Instagram पे. Have you ever seen the ad of Apple on Instagram? इंस्टाग्राम पे आपने एप्पल फोन का एड देखा है बिकॉज उसका कस्टमर उस चैनल पे नहीं रहता है वो उसका सेगमेंट ऑफ कस्टमर नहीं है और इंस्टाग्राम पे ज्यादातर कॉलेज के लोग होते हैं हाउसवाइफ्स होते हैं और जो लोग टाइम पास करते हैं बहुत सारे लोग इंस्टाग्राम पे होते हैं या यूट्यूब पे होते हैं बट जो उसका निश कस्टमर है वो कभी इंस्टाग्राम पे नहीं रहता है वो लिंक्डइन पे रहता है वो ट्विटर पे रहता है वो कहीं लग्जरी मैगजीन पढ़ता है कुछ लग्जरी चैनल देखता है वो गोल्फ का स्पोर्ट्स चैनल देखता है वो टेनिस का चैनल देखता है वहां पर उसका एड है तो इफ यू नो
who is your customer, what is his style of this thing, उसका जब साइंटिफिक वे से आप जब कस्टमर को सेगमेंटेशन को आप ये करते हैं तो आप उसको पहुंचने का उसके उस तक पहुंचने का माध्यम भी आपको पता चल जाएगा. एंड हियर यू कैन सेव लॉट ऑफ मनी ऑन ए रॉन्ग मार्केटिंग. जो रॉन्ग मार्केटिंग पे जो पैसा खर्चा होता है अगर आप सही चैनल चूज करेंगे तो आपका पैसा बच सकता है और आपका रेवेन्यू मोर देन 10 टाइम्स ग्रो हो सकता है. आई वॉज अटेंडिंग अ वेबिनार एंड अ कोर्स. आई हैव ऑल्सो अटेंडेड अ कोर्स और वर्कशॉप फॉर 3 डेज वेयर अ पर्सन टोल्ड मी दैट ग्रो योर बिजनेस फ्रॉम 1x टू 10x. और जब मैं वेबिनार वहां पर अटेंड किया है तो मुझे ये नहीं बताया गया है कि मेरा 10x कैसा बढ़ेगा. All theoretical things. अगर आपका business struggling stage में है तो आपको सही channel choose करना पड़ेगा customer को reach करने के लिए. आपका customer world में कहीं पर भी हो सकता है, India में कहीं पर भी हो सकता है. आप online के माध्यम से, online digital के माध्यम से, किसी भी channel के माध्यम से आप आपके customer को reach होते हैं. इस पे आपको workout करना पड़ेगा आपका business model. तो ये fourth step है channel and this is the second important C which can generate revenue for you. I hope I have a clarity on this. Yes, if you got the clarity, please type CLR clarity in the chat box. I hope Kuldeep Singh, Thakur Ji, Manish Ji, Rajiv Ji, Ram Prakash Ji, Sakshi Singh Ji, Sambhav Kumar Ji, आप सब, आई बिलीव दैट यू आर लिसनिंग एंड यू गॉट समथिंग आउट ऑफ दिस. होप प्लीज यू कैन अनम्यूट एंड यू कैन टेल दिस. हैव यू गॉट द क्लैरिटी टिल नाउ? एम आई ऑन द राइट ट्रैक? यस, इट इज क्लियर. थैंक यू संभव कुमार जी, थैंक यू कुलदीप सिंह जी. एम आई एबल टू कनेक्ट योर प्रॉब्लम? Is it going? Is something addressing your problem? आप यहाँ पर कनेक्ट हो रहे हैं क्या? आपका ये प्रॉब्लम को एड्रेस कर रहा है? If it is addressing, then you have to work on this. तो हमारे 360 degrees के कोर्स में we will try to work on what is the best channel is suitable for your business. You cannot copy that somebody's. आपका competitor Facebook पे ad चला रहा है तो आपको भी फेसबुक पे एड चलाना ये जरूरी नहीं है. ही इज मेकिंग लॉस बाय डूइंग दैट. यू शुड नॉट गो इनटू द लॉस इन द सेम वे. आपको आपके कस्टमर का माध्यम, उसको पहुंचने का माध्यम आपको डिसाइड करना है, उस पर क्लैरिटी लेना है. एंड इट विल सेव लॉट ऑफ मनी ऑन मार्केटिंग. एंड इफ यू हैव अ राइट सेल्स चैनल, योर सेल्स इज ऑन ऑटोमेशन. जैसा कि अमेजोन का सेल होता है, जैसा कि जोमेटो का होता है, ऑटोमेशन. नो नीड टू सेल, पीपल विल कम, दे बाय एंड दे पे. ओला, पीपल टेक, दे पे एंड दे रीच देयर डेस्टिनेशन. नोबडी सेल्स ऑन ओला पैकेज टू द कस्टमर्स. आई होप यू एग्री ऑन दिस. नाउ कमिंग, जो तीसरा सी है that is customer relationship. अगर revenue you have decided, आपका customer को आपने identify किया है, who is the right customer, और आपने right channel के जरिए से you have reached that customer, that may be a digital channel, a offline channel, या online channel, you have reached your customer. यहां पर आपको सिर्फ दो situation हो सकते हैं. या तो कस्टमर इमीडिएट आपका प्रोडक्ट खरीदेगा, इफ यू हैव अ राइट वैल्यू प्रोपोजिशन एंड यू आर ऑफरिंग इट टू अ राइट कस्टमर थ्रू अ राइट चैनल. द मैसेज इज गोइंग थ्रू अ राइट चैनल. कस्टमर विल बाय. टू सिनेरियो हो सकते हैं, ओनली टू सिचुएशन विल अराइज, बिलीव मी. आइदर द कस्टमर विल बाय फ्रॉम यू और ही विल पोस्टपोन द सेल. There is nothing like that he will not buy.
कस्टमर ने खरीद लिया, यू गॉट द रेवेन्यू, नहीं खरीदा तो ही इज अ फ्यूचर रेवेन्यू, आपका फ्यूचर का रेवेन्यू है वो, बिकॉज ही इज योर राइट कस्टमर, ही नोज योर मैसेज, ही केम टू नो थ्रू राइट चैनल, आपका प्रोडक्ट का मैसेज उसको मिल गया है थ्रू राइट चैनल कि आपका प्रोडक्ट से क्या उसको बेनिफिट मिलता है. मे बी ही हैज सर्टन पर्सनल प्रॉब्लम्स एट होम और सम चैलेंजेस, ही इज डिलेइंग द परचेज बट ही इज नॉट, ही इज नॉट टेकिंग इट, ही इज डिलेइंग इट. तो ये दो कस्टमर को हम हमारा कंटिन्यूस साइकिल, बिजनेस साइकिल में अगर हमको कंटिन्यूस लॉन्ग टर्म बिजनेस कंटिन्यू करना है तो वी हैव टू वर्क ऑन अ फंक्शन कॉल्ड कस्टमर रिलेशनशिप मैनेजमेंट. एंड दिस इज देयर इन एवरी बिजनेस, इट इज देयर इन द सेल्स बिजनेस, दिस इज देयर इन अ सर्विस बिजनेस, दिस इज देयर इन अ कंसल्टेंसी बिजनेस, दिस इज देयर इन अ रियल एस्टेट बिजनेस ऑल्सो नाउ. क्योंकि रियल एस्टेट में कस्टमर रिलेशनशिप बहुत कम होता था, सीआरएम एक्टिविटी, फ्लैट बेच दिया उसके बाद नोबडी इज देयर. बट मैंने एक नया ऐप को देखा है मुंबई में, दैट इज कॉल्ड नो ब्रोकर, दे आर मेंटेनिंग द कस्टमर रिलेशनशिप. अगर आपने ऐप पे इंक्वायरी किया है आई वॉन्ट अ रेंट, आई वॉन्ट अ फ्लैट ऑन रेंट, अगर आपको भाड़ा जो लैंग्वेज वहां पर यूज करते हैं रेंट, आपको यू नॉट एबल टू गेट द रेंटल एज पर योर रिक्वायरमेंट, आप अपना इंफॉर्मेशन वहां पर दे देते हैं, देन दैट ऐप विल कॉल यू बेस्ड ऑन दैट इंफॉर्मेशन अगेन टू शो यू डिफरेंट डिफरेंट लोकेशन वेयर योर बजट सेट्स. तो रियल इस्टेट सेगमेंट में जहां पर कस्टमर रिलेशनशिप ना के बराबर होता है, वहां पर भी कस्टमर रिलेशनशिप का इंपॉर्टेंस आ गया है, बिकॉज नाउ दिस इज ऑल्सो वन ऑफ द क्रूशियल फैक्टर फॉर यू टू गेट अ रेवेन्यू. ये कैसे होता है, जिसने आपका प्रोडक्ट लिया है बेस्ड ऑन द वैल्यू प्रोपोजिशन वो हैप्पी है और वो आगे भी आपका प्रोडक्ट ले सकता है, जो भी नया प्रोडक्ट आप लॉन्च करेंगे तो उससे आपको संबंध बनाए रखना चाहिए. यू हैव टू हैव अ रिलेशनशिप, अ परमानेंट रिलेशनशिप विद हिम, लाइफ टाइम रिलेशनशिप विद हिम. यू माइट हैव सीन इन डिफरेंट कोचिंग कोर्सेस ऑन वेबिनार्स, दे ऑफर यू लाइफ टाइम मेंबरशिप. By offering that lifetime membership, what they are doing, they are working on a customer relationship management, which is the source of revenue, not only for present, but also for the future. वो future के लिए भी source of revenue create कर रहा है. Because जब आपका model, business model right, अगर you have a proper business model, a practical business model, then you have a right value proposition, then you choose a right customer, then you choose a right channel to send your message to that customer, then your job becomes easy. It is either he purchases immediately or he postpones it, but he will not say that I will not buy it, I will buy it. तो इन सिचुएशन में आपको कस्टमरशिप, कस्टमर का रिलेशनशिप को, ये एक ऐसा फंक्शन है बिजनेस का जहां से आपको रेवेन्यू प्रेजेंट और फ्यूचर के लिए कंटिन्यूस आ सकता है. एंड दिस कैन बी डन बाय हैविंग अ लॉट ऑफ कस्टमर रिलेशनशिप एक्टिविटीज, ग्रीटिंग कस्टमर्स ऑन फेस्टिवल्स, ऑन देयर बर्थडेज. सो एंड बिजनेस सक्सेस रिव्यू एक मैगजीन आती है, उसके रिसर्च के अनुसार कस्टमर रिलेशनशिप मैनेजमेंट जिस बिजनेस में ज्यादा है वो बिजनेस अपने कंपटीशन के से 50% ज्यादा ग्रो होता है, 5 times ज्यादा ग्रो होता है, इट ग्रोस 5 times मच फास्टर देन इट्स कॉम्पिटिटर. तो आपको यहां पर देखना है कि
मैं जो बिजनेस कर रहा हूं उसमें कस्टमर रिलेशनशिप का फंक्शन है या नहीं है, मैंने उस मॉडल में कस्टमर रिलेशनशिप का सिस्टम बनाया है कि नहीं बनाया है, बिकॉज दिस इज गोइंग टू बी योर रेवेन्यू सोर्स. सो दीज आर द थ्री सीज, द कस्टमर सेगमेंटेशन, चैनल एंड कस्टमर रिलेशंस. ये हर मॉडल में काम करता है, या आप मैन्युफैक्चरिंग में हो, या प्रोडक्शन में हो, प्रोसेसिंग में हो, या आप सर्विस में हो. ऑटोमोबाइल सर्विस में कस्टमर सीआरएम का बहुत बड़ा रोल है, कस्टमर रिलेशनशिप. कार सर्विस सेंटर में जाएंगे तो वहां पर आपका पहला इंटरेक्शन सीएम कस्टमर रिलेशनशिप मैनेजर से होगा, ना कि आप सर्विस एडवाइजर या मैकेनिक से. आप होटल जाएंगे तो वहां पर कस्टमर रिलेशनशिप ऑफिसर मैनेजर आपको रिसीव करेगा, ना कि वेटर या द शेफ. सो कस्टमर रिलेशनशिप इज द वन ऑफ द क्रूशियल थिंग टू जनरेट योर रेवेन्यू. और ये मॉडल पे बड़े बिजनेस काम कर रहे हैं, रिलायंस, टाटा, अदानी, दे ऑल वर्क ऑन दिस. And they are successful and they know how to get the revenue from with this customer relationship. I hope I have given the clarity on this customer relationship. If you have got the clarity, please type clarity in the chat box. Rajiv ji, Sambhav Kumar ji, Sakshi ji, hope I have given the clarity on this. Shall I move for the next step? The next step is the key resources. मैंने आपको कोर्स के ऑब्जेक्टिव में बताया था कि आपके तीन कीज होते हैं जो बिजनेस में. मैंने पहला की आपको बताया है कि एक्टिविटी. नाउ आई एम टेलिंग यू द सेकेंड थिंग विच इज की रिसोर्सेस. When I say key resources, आपके ध्यान में क्या आता है? What you get in your mind when I say this is key resources? Please type in your chat box or you can unmute and tell what is the thing that you will get in your mind when we say resources or key resources. आपको क्या mind में आता है as a business owner? Funding. Yes, Rajiv ji. Very nice, awesome. तो जैसा राजीव जी ने बताया, फंडिंग की रिसोर्सेस होते हैं. जैसा आपका फंडिंग कहां से आएगा, आप बिजनेस चला रहे हैं कि आपके कैश कहां से आएगा. की रिसोर्सेस में, की रिसोर्सेस आर बहुत सारे रिसोर्सेस होते हैं मार्केट में, नेचर में, वर्ल्ड में बहुत सारे रिसोर्सेस, बट आपको कौन से की रिसोर्सेस को यूज करना है. लाइक आपका कॉम्पिटिटर एक जनरल मैनेजर को अपॉइंट किया है और आप भी जनरल मैनेजर को अपॉइंट कर रहे हैं एज अ की रिसोर्स. इट इज नॉट रिक्वायर्ड. मे बी फॉर यू इट इज नॉट रिक्वायर्ड. समबडी अपॉइंट्स अ सीईओ फॉर देयर कंपनी एंड डिक्लेयर्स इन द पेपर, प्रिंट मीडिया दैट दे हैव अपॉइंटेड अ सीईओ और सीएफओ. यू आर वेरी गुड एट योर बिजनेस. यू मे नॉट need to have a CEO or a CFO as. So here आपको देखना है कि जो जो resources available है उसमें से मुझे key resources को क्या लेना है. Again I give the example of Apple. Apple वही resources को लेता है जो उसको चाहिए. वो R&D के expert scientist को लेता है, वो engineers को नहीं लेता है, वो मैन्युफैक्चर टेक्नीशियंस को नहीं लेता है. उसके की रिसोर्सेस में मैन पावर, जो की रिसोर्सेस है उसका की रिसोर्स मैन पावर में होता है ओनली साइंटिस्ट हु डज R&D. ही डोंट टेक फॉर हिज बिजनेस मॉडल, ही डोंट कंसीडर इंजीनियर्स और टेक्नीशियंस एज अ की रिसोर्सेस. ही विल नॉट टेक देम एज द की रिसोर्सेस बिकॉज ही नोज हिज की एक्टिविटी. Based on his key activity, he decides his key resources.
मुझको सिर्फ डिजाइन करना है, मुझको आरएनडी करना है, ये मेरी की एक्टिविटी है. सो बेस्ड ऑन दैट की एक्टिविटी ही ट्राई टू टेक द की रिसोर्सेस. की रिसोर्सेस का मतलब है मेन रिसोर्सेस, नॉट ऑल द रिसोर्सेस. अगर आप प्रोडक्शन में है, आपने ऐसी मशीन खरीद रखा है जो आपके कॉम्पिटिटर ने लाके खरीदा, आपने भी वो मशीन खरीदा है, बट आपका उस मशीन पे अभी यूज नहीं है. आपने फ्यूचर डिमांड के बेसिस पे आपने वो रिसोर्स को अभी आपने खरीद लिया है एज ए की रिसोर्स, बट इट इज नॉट एट ऑल राइट नाउ, इट इज नॉट रिक्वायर्ड फॉर यू. सो दैट कैनॉट बी योर की रिसोर्स. यू हैव ब्लॉक्ड योर मनी. That is not a key resource. You have to understand that I have a one-year target. For this one-year target, what are the key resources I have to take? As a manpower में मुझे कौन से key resources को लेना है? Machinery में कौन से machinery को मुझे key resources में consider करना है? Market में बहुत सारे machinery है. I may work in my business without a manager as well. I can handle it because I have my business doesn't require a manager as a resource for me. Just because others have taken, my colleagues have taken, my friends have managers in their business, you want to take a manager. I am not against the employment, but you have to be very, very careful when selecting your resources. You have to choose your resources based on your activity. And you should know what is the key activity you want to do. अगर आप एक ट्रेनर हैं, आपको की रिसोर्सेस, क्या की रिसोर्सेस आपको चाहिए? आपको एक डिजाइनर चाहिए, ग्राफिक डिजाइनर चाहिए, या आपको वीडियो मेकिंग का डिजाइनर चाहिए, या आपको कंटेंट मेकिंग का एक डिजाइनर या कंटेंट मेकर चाहिए? वीडियो मेकिंग, इफ यू स्पेंड सम टाइम अ वीक, यू कैन ऑल्सो बिकम एन एक्सपर्ट. सो दैट कैनॉट बी योर की रिसोर्स. Graphic design, you can download a canvas app and you can start doing the, so that cannot be your key resource. आपका key activity के ऊपर निर्भर करता है आपका key resources. और यहाँ पर word specially key resource use किया गया है. It is not a resource, it is a key resource, the main resource, प्राथमिक resource. I hope I have got the clarity on this. तो की रिसोर्स आपको पता होना चाहिए टू मेक द मोस्ट आउट ऑफ इट. अगर आपके पास की रिसोर्सेस नहीं है, आप डिसाइड नहीं कर पा रहे हैं, देन यू स्टार्ट स्पेंडिंग मनी ऑन इट, द थिंग्स विच आर नॉट यूजफुल. जो चीज आपको जरूरत नहीं है उस पर आप पैसा ब्लॉक कर रहे हैं. तो आपको आइडेंटिफाई करना है बेस्ड ऑन योर की एक्टिविटीज, मैन्युफैक्चरिंग, प्रोसेसिंग, सर्विस, रियल एस्टेट, ट्रेडिंग, क्या आपकी की एक्टिविटी क्या है, उसके हिसाब से आपको की रिसोर्सेस क्या लेना है. हमने एक लॉजिस्टिक्स के लिए हमने ट्रॉली अशोक लेलैंड की गाड़ी खरीद लिया है. इट कम्स इनटू योर की रिसोर्स. इट इज अ रिसोर्स बट नॉट अ की रिसोर्स. यू कैन हायर टिल योर बिजनेस कम्स रेगुलरली. हमारा बिजनेस रेगुलर नहीं है, हमारे ऑर्डर्स रेगुलर नहीं आते हैं, लेकिन हमने एक ट्रांसपोर्टेशन के लिए गाड़ी खरीद लिया है. क्या आप समझते हैं, इज इट गोइंग टू हेल्प? इंस्टेड यू हैव ब्लॉक्ड योर मनी. आपने आपका पैसा ब्लॉक कर दिया है. सो की रिसोर्सेस को आपको क्लैरिटी लेना है बेस्ड ऑन योर की एक्टिविटी. आई होप आई हैव गॉट गिवन यू द क्लैरिटी ऑन दिस. इफ यू गॉट द क्लैरिटी, प्लीज टाइप इन द चैट बॉक्स द क्लैरिटी, और आप अनम्यूट करके बोल सकते हैं कि यू गॉट अ क्लैरिटी ऑन द की रिसोर्स. Then comes the third key. जो तीन की होते हैं बिजनेस को अनलॉक करने के लिए जो महत्वपूर्ण है, वो है की पार्टनर्स. आपको की एक्टिविटी पे कॉन्सेंट्रेट करना है, बाकी सब आपको आपके पार्टनर्स के द्वारा आपका बिजनेस का काम चलाना है. अगेन द सेम एग्जाम्पल ऑफ एप्पल. Apple does R&D and design part.
and it does the remaining work from its key partners. Everyone is not a partner. It select its key partners based on their ability, unki kabiliyat pe, based on their integrity, unki sachchai aur trust pe, wo partners ko select karta hai aur apna business chalata hai. To hamare jo practical business model mein seventh function jo hoga, aapko as a businessman, you have to find out who are your key partners. Agar aap ek coach hai, you want to start a coaching business, online business, aapko kaun sa key partner ko, kisko partner banana hai, key partner. Is he a marketing agency hai, usse aapne partnership create kar liya hai, bhaiya, humko, hamara target customer ye hai, aur hamara customer ka channel ye hai. He is there on Facebook. So I will do a partnership with you. That aap mahine ka itne ad chalayenge, whatever the revenue I get, we will have the sharing on that. You can do based on. Aap ek real estate chala rahe hain, aap cement supplier, brick suppliers ko partnership mein le sakte hain without paying a money to them. Sir, this is what I can pay to you. If you give me 6 months, 3 months, something like that. And bahut sare real estate jo companies jo bade bade towers bana rahe hain, they don't have their own money. They do the business based on the key partners. They tie up with the cement manufacturer. They tie up with the bricks manufacturer. They only pay to the labor. All the other things are on the revenue basis. Revenue aayega, hum aapko paisa payment karenge based on the revenue sharing model. So if you work on this function of a business model, where you have a clarity that who is my key partner to take my business to a 10x level, then only you can take the business to a 10x. And aapne galat aadmi ke saath partner ban gaya, then he becomes a liability. Wo aapke upar ek liability ban jayega. Partner in the sense, he may be a supplier, he may be a vendor, anybody. He may be a manufacturer, third party manufacturer for you. So this is the third key. Main yahi teen key ke bare mein aapko starting mein bataya tha, wo yahi hai, wo teen key hai, key activity, key resources aur key partners. Aur ye itna important hai business ke liye, ye teen cheeze agar aap bahut soojbhoodh ke sath agar aap बिजनेस में इंप्लीमेंट करते हैं तो आपका कॉस्टिंग बहुत इस पे कॉस्टिंग पे आप काम कर सकते हैं. आपका कॉस्ट कम हो जाता है, आपका प्रॉफिट बढ़ता है. तो दिस थ्री कीज आर वेरी इंपॉर्टेंट टू रिड्यूस ऑन योर कॉस्टिंग. हाउ द नेचर्स बास्केट इज एबल टू गिव द ग्रोसरीज एट अ वेरी लो कॉस्ट, दैट टू एट होम डिलीवरी. But whereas if we go and purchase it at the local vendor, he is not able to decrease the price. जो आपको groceries घर पे lockdown में घर पे delivery कर रहा है, वो आपको बहुत कम rate में आपको deliver क्यों कर सक रहा है? Whereas the person who is selling the vegetables on a street is not able to do that. The reason is this online. जो भी ऑनलाइन बिजनेस है, दे हैव वर्क्ड ऑन दिस मॉडल, बिजनेस ग्रोथ मॉडल पे, जिसमें तीन चीज होते हैं, की एक्टिविटी, की पार्टनर्स और की रिसोर्सेस पे उन्होंने बहुत ज्यादा काम किया है. इसी वजह से वो कॉस्ट कम कर सक रहे हैं. यू आर ए ट्रेनर, यू आर ए मैन्युफैक्चरर, यू आर ए ट्रेडर, वट एवर यू मे बी, इफ यू वर्क ऑन योर दिस थ्री कीज, आपका कॉस्टिंग कम हो सकता है. यू हैव टू डू विद द ड्यू डिलीजेंस. दिस इज वन पार्ट ऑफ द बिजनेस. दिस इज कॉल्ड एज एन इनपुट. ये बिजनेस का इनपुट है. अगर इसका कॉस्ट कम होगा तो रेवेन्यू जो जनरेट होता है 3C से, कस्टमर सेगमेंटेशन, चैनल और कस्टमर रिलेशनशिप से, वहां पर आपका प्रॉफिट बढ़ जाता है. और जब दूसरी बार आप जब कस्टमर को डिस्काउंट दे रहे हैं,
it is not a discount, but you are working on a, when you worked on a costing, आपका cost कम हो गया, इसलिए आप पहले के price से कम में आप आपके customer को दे रहे हैं in the form of discount. He is also happy because yes, मैंने पिछली साल खरीदा था TV, वो 5000 बढ़ के था, वही Onida company का. आज ये TV बहुत अच्छे features के साथ, नए features, advanced features के साथ बहुत कम price में आ रहा है. I'll give you an example of Samsung. Samsung Apple का competition करने के लिए luxury phones को introduce किया था, thinking that वो भी Apple का अच्छा competition करेगा. But Samsung lost the वो segment को, उसमें loss उसने बनाया है, but उसने एक opportunity create कर दिया है Redmi के लिए और other Lenovo दूसरे फोनों के लिए एक opportunity create कर दिया है, एक business का मार्केट क्रिएट कर दिया है इस स्टेप की वजह से, बिकॉज सैमसंग ने एप्पल का स्ट्रेटजी नहीं देखा है कि एप्पल किस स्ट्रेटजी पे काम करता है अपने बिजनेस मॉडल पे, वो की एक्टिविटीज की रिसोर्सेस की पार्टनर्स की उसकी एक स्ट्रेटजी है. तो सैमसंग ने जस्ट कॉपी करके मार्केट में आया है, बट उसने ये सब चीजों पे काम नहीं किया है, तो उसने लग्जरी मार्केट उसके जो फोन होते हैं वो सब लॉस मेकिंग में गए हैं. बट इस स्टेप की वजह से सैमसंग ने दूसरे नए ब्रांड्स को एंट्री दिला दी है जो लग्जरी फीचर्स कम दाम में दे रहे हैं. सो लेडीज एंड जेंटलमैन, दिव्य सज्जनों, आई बिलीव आई हैव गिवन अ क्लैरिटी ऑन दिस. ये तीन महत्वपूर्ण कीज है जो आपके बिजनेस के को के ताले को अनलॉक करते हैं. The next eighth step is the cost structure. Cost structure में आप क्या करते हैं, you record all the cost of key, all the three keys. आप जो जो three keys में जो जो activities करते हैं, जो जो भी काम करते हैं, उसको आप cost structure में simple you record it. क्या आपका loading cost कितना हुआ, unloading cost कितना हुआ, partnership vendor क्या cost पे दे रहा है, आपकी जो एक्टिविटी हो रही है वो क्या कॉस्ट पे हो रहा है. लेट मी गिव एन एग्जांपल दैट आई एम रनिंग अ कोचिंग बिजनेस, आई कंसंट्रेट ऑन कोचिंग, सो आई विल कैलकुलेट व्हाट इज द टाइम दैट आई एम स्पेंडिंग, हाउ मच कॉस्ट मेरा कॉस्टिंग हो रहा है. अगर मैं यही काम मैं जॉब करता हूं तो हाउ मच आई विल गेट, सो आई विल डिसाइड ऑन दिस. सो तो कॉस्टिंग को रिकॉर्ड करना है सो दैट यू कैन आइडेंटिफाई वेयर इज द अननेसेसरी कॉस्टिंग दैट इज गोइंग, किधर कॉस्टिंग गलत जा रहा है, कहां पर आपका ओवर कॉस्टिंग हो रहा है. सो कॉस्ट स्ट्रक्चर का सिंपल फंडा है, यू नीड टू रिकॉर्ड ईच एंड एवरी कॉस्ट ऑफ दीज थ्री कीज. थ्री कीज मीन्स थ्री, द की एक्टिविटी, की रिसोर्सेस का कॉस्ट और की पार्टनर्स का क्या कॉस्ट हो रहा है, इसको आप कॉस्ट स्ट्रक्चर में रिकॉर्ड करेंगे सो दैट यू विल गेट अ क्लैरिटी. द नेक्स्ट थिंग इज रेवेन्यू स्ट्रक्चर. रेवेन्यू स्ट्रक्चर, रेवेन्यू आपका आता है थ्री सी से, कस्टमर सेगमेंटेशन, प्रॉपर कस्टमर सेगमेंटेशन से, प्रॉपर चैनल से और प्रॉपर कस्टमर रिलेशनशिप से. द मोर इफेक्टिव यू आर इन थ्री सी, द मोर रेवेन्यू यू विल गेट. सिंपल फंडा, आपका रेवेन्यू जितना फास्ट ग्रो होगा डिपेंड्स ऑन योर थ्री सीज, दैट इज द कस्टमर सेगमेंटेशन, चैनल्स एंड कस्टमर रिलेशनशिप. द मोर प्रो एफिशिएंट यू आर, द मोर रेवेन्यू यू गेट. आई होप यू गॉट अ क्लैरिटी ऑन दिस. नाउ लेट मी शेयर द मॉडल. हियर आपका जो मैंने बताया, आई एम शोइंग यू दिस इन द ग्राफिकल फॉर्म. तो यहां पर आपको की एक्टिविटी आपको डिसाइड करना है कि व्हाट इज द की एक्टिविटी दैट यू विल डू, मेन एक्टिविटी. बाकी सब आप या तो पार्टनर्स या की रिसोर्सेस के द्वारा आप वो बिजनेस चलाएंगे. जब आपने की एक्टिविटी के क्लैरिटी लिया तो वैल्यू प्रोपोजिशन क्या है आपका, कि क्या वैल्यू प्रोपोजिशन आप दे रहे हैं, उस पर आपको देखना है कि आप, देन आपका एक डिपार्टमेंट होगा जो वैल्यू प्रोपोजिशन
इनको आइडेंटिफाई करेगा कि आपका प्रोडक्ट क्या वैल्यू प्रोपोजिशन दे रहा है. देन यू विल डिसाइड ऑन द कस्टमर सेगमेंटेशन. आप डायरेक्टली वैल्यू प्रोपोजिशन कस्टमर को ओरली भी बोल सकते हैं और उसको एक माध्यम के द्वारा भी समझा सकते हैं थ्रू अ चैनल एंड इट विल गो टू द कस्टमर सेगमेंट. When you have identified a right customer for your business and through a right channel, आप customer को reach कर रहे हैं, उससे आप संबोधित कर रहे हैं, उससे उसको आप अपने message को पहुंचा रहे हैं through a right channel. It may be a digital, online, offline, whatever may be, that should be a right channel. And this can be decided purely based on your customer segment. अगर आपने customer segment को सही में डिफाइन किया तभी आप कस्टमर चैनल को सही चैनल को आप आइडेंटिफाई कर सकते हैं. सो अगर आपने कस्टमर को रॉन्ग आइडेंटिफाई किया तो वही होगा जो कनाडा से एक ट्रेनर ऑनलाइन कोचिंग ले रहा था और 50% उसका जो आगे इंस्टाग्राम पे और वो एकदम बकवास कर रहे थे, वो कुछ लिंक डाल रहे थे हाउ टू बिकम दिस थिंग दैट थिंग, उनका बिजनेस प्रमोट कर रहे थे और वो स्पैम कर रहे थे. तो दिस हैपेंस बिकॉज़ यू हैव नॉट आइडेंटिफाइड योर राइट कस्टमर्स एंड यू हैव गॉन टू अ रॉन्ग चैनल. राइट कस्टमर को रॉन्ग चैनल से अगर अप्रोच होंगे तो भी यू विल नॉट गेट द बिजनेस. सो यू शुड हैव अ राइट कस्टमर, approach through the right channel and maintain the relationship and the two-way relationship. It can be like this. I have given the graphic and these all things, if you see the color coding here, this will give you a revenue. Revenue ke liye bahut sare theories bataye jate hain ki aapko waisa karna hai, aise marketing karna hai, itna sale, itna marketing budget karna hai. I say you need not to do that. With a small amount, जब ओला कंपनी या जोमैटो कंपनी विदिन शॉर्ट स्पैन में स्टॉक मार्केट में जा सकती है, जो कि बड़े जो दूसरे कंपनीज को 20-25 साल लग गए हैं, that is purely because they have worked on this model. They purely worked on this model. यहाँ पर हमने ब्लू कोडिंग दिया है. This blue coding is giving to a darker blue because these three things are contributing to the cost structure. अगर आपको कॉस्ट मॉडल पे काम करना है तो आपको ये चीजों पे कॉन्सेंट्रेट करना है. बिजनेस कैन बी ऑपरेटेड इन टू थिंग्स, कॉस्ट मॉडल और वैल्यू एडिशन मॉडल. लग्जरी जो ब्रांड्स होते हैं वो इन मॉडल पे काम करते हैं. वो कस्टमर, राइट कस्टमर को आइडेंटिफाई करते हैं, चैनल कस्टमर, दे गेट ह्यूज रेवेन्यू, ह्यूज प्रॉफिट्स. अगर आप मास कैटेगरी के बिजनेस में है तो आपको इन चीजों पे काम करना है ताकि आपका कॉस्ट कम हो और आपका वैल्यू जो कॉस्ट जो प्राइसिंग भी कम हो. इट इज समथिंग लाइक एक चाय वाला जो रोड साइड चाय बेच रहा है, ही इज एबल टू सेल दी टी एट 5 rupees, वेयर एज स्टारबक्स वर्क्स ऑन दिस प्रिंसिपल. दे वांट टू गिव अ वाव फैक्टर टू अ स्पेसिफिक कस्टमर सेगमेंट एंड दे रीच आउट थ्रू अ specific channel and they maintain a customer relationship to generate high profits. Whereas he is also happy, Starbucks is also happy and a local tea staller is also happy because uska jo business model hai wo ye cheezon pe hai ki he is working on what is the key activity, other things wo kaise source karta hai. So everyone has, aap ye business ko, business model ko do टाइप्स, दो सिचुएशन में यूज कर सकते हैं. अगर आपको कम वाला प्रोडक्ट बेचना है तो आपको ये एक्टिविटी पे काम करना है और अगर ज्यादा वाला प्रोडक्ट बेचना है तो ये एक्टिविटी करना है. अगर आप ट्रेनर है, आपको कम पैसों से अगर आपको ट्रेनिंग बेचना है तो आपको क्या करना है, वी कैन टेल दिस इन आवर 360 degrees ट्रांसफॉर्मेशन कोर्स, वेयर आप कम टाइम स्पेंड करके आपके कम वैल्यू कोर्स को भी बेच सकते हैं, जहां पर आपका पार्टिसिपेशन विल बी वेरी लेस बट स्टिल यू विल प्रोवाइड द वैल्यू. सो दिस इज एप्लीकेबल टू एनी बिजनेस, मैन्युफैक्चरिंग, प्रोडक्शन प्रोसेसिंग, रियल इस्टेट, ट्रेडिंग, कोचिंग, कंसल्टेंसी, स्टार्टअप कंपनी, आइडिया, एनीथिंग.
आई होप आई गॉट द क्लैरिटी फ्रॉम दिस. यहाँ पर एक सर्कल मैंने बनाया है बिजनेस सेगमेंट का, जैसा कस्टमर सेगमेंट होता है वैसा बिजनेस सेगमेंट भी होता है. आप डायरेक्ट कस्टमर को बेच रहे हैं तो वो बी टू सी में आता है, या आप एक डायरेक्ट कॉर्पोरेट कंपनी से डील कर रहे हैं, आप कोचिंग डायरेक्ट, आप अप्रूव, आप वेट लॉस के बिजनेस में है और आप एक डायरेक्ट कॉर्पोरेट कंपनी में आपने एचआर से बात किया है, सर आई विल वर्क ऑन योर एम्प्लॉयज हाउ टू लूज देयर वेट सो दैट दे कैन बिकम हेल्थी एंड योर प्रोडक्टिविटी विल इंक्रीज. आपको फैक्ट्स बताना है, रिसर्च के आर्टिकल्स बताना है कि हाउ ओवरवेट इज अफेक्टिंग द द आउटपुट ऑफ द वर्क. जो वर्क फ्रॉम होम है, और मैंने देखा है मेरे दोस्त के कि वो विप्रो में काम करता है और उनको एक एक्टिविटी स्टार्ट हो गया है, सैटरडे के दिन एक फिजिकल ट्रेनर ऑनलाइन पे आता है एंड ही स्टार्ट गिविंग ट्रेनिंग ऑन द फिटनेस. आई होप आई हैव given the clarity on this. If you have got the clarity, please type clarity in the chat box or you can unmute and say the clarity. Clarity. Thank you very much, Rutuja ji. So, humko, I have made this a business model canvas. Yahan par aapko ek automation aapke bana sakte hain, jo ek aapke phone pe bhi ऑटोमेटिकली चलता है. तो ये हम 360 डिग्रीज जो हमारा कोर्स है 7 डेज का, उसमें हम ये टेम्पलेट शेयर करते हैं जो आप आपके फोन पे भी बिजनेस चला सकते हैं. ये सभी फंक्शन को, ऑल दिस फंक्शंस यू कैन रन ऑन योर फोन. वी विल हेल्प बिल्ड अ बिजनेस मॉडल कस्टमाइज एज पर योर योर बिजनेस, एज पर योर कस्टमर सेगमेंटेशन, एज पर द चैनल, प्रॉपर चैनल, without wasting much of the marketing amount. We will make a business template for you in our 360 degree transformation course where you can operate from the phone. Daily aapka business activity aapke is template pe hoga. You can take the screenshot of this. You can write it down. I am giving 60 seconds for it. You can write it down or you can take a snapshot. It is very important. I hope I have given a clarity on the business model. If you are really feel that it is a value proposition that I have given, please type in the chat box value proposition. Or you can unmute and can say that you have got a value proposition for our time that you have spent for this. And I really appreciate for your patience. Abhi bhi main jab webinar start kiya tha, 17 people there are abhi bhi after 1.5 hour, I am able to see 15 people still able to connect with me. I really appreciate your patience. That shows your seriousness to learn the things and seriousness about the business. That is the quality of a king. This shows that you are a king of your business because you are a learner. You are open-minded. You want to have a business model and you are an action taker. So let me go to the next point. Benefits of business model. आपने जो भी business model यहाँ पर अभी तक सुना है, देखा है, उसके benefits क्या है? Benefits of the business model is you have a clarity of your activity. जो key activity आप कर रहे हैं, जो key service provide कर रहे हैं, उस पे आपको clarity मिलेगा अगर ये business model पे आप काम करेंगे. आपको एक वैल्यू प्रोपोजिशन, अब तक आपको डिस्काउंट पे काम कर रहे थे आप ट्रेडर हो या आप रियल एस्टेट हो या कंसल्टेंट हो या कोच हो, आप अपने कोर्सेस हो या डिस्काउंट पे बेच रहे थे, अब ये बिजनेस मॉडल पे आप वर्कआउट करेंगे तो आपको एक वैल्यू प्रोपोजिशन मालूम होगा. व्हेन यू कम्युनिकेट दिस वैल्यू प्रोपोजिशन टू अ राइट सेगमेंट ऑफ कस्टमर थ्रू अ राइट चैनल, मेंटेनिंग अ राइट कस्टमर रिलेशनशिप, देन यू विल योर रेवेन्यू विल ग्रो 10x, more than 10x, if you have a right value proposition. तो इसका ये business growth model का ये एक benefit है. You will come to know your niche customer. आपका हर आदमी हर market में
बंदा आपका कस्टमर नहीं है. यू हैव द कस्टमर हु इज रियली वेटिंग फॉर हिज प्रॉब्लम टू सॉल्व. अगर आपका प्रोडक्ट सर्विस या आपका कोर्स या आपकी कंसल्टेंसी या आपका आइडिया उसका उस कस्टमर का प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकता है, देन आई थिंक यू हैव अ बिजनेस विच कैन बी ग्रोन. सो योर नीश कस्टमर को आइडेंटिफाई करने में ये बिजनेस मॉडल हेल्प करता है. एंड दिस बिजनेस मॉडल के माध्यम से आपको ये पता चलता है कि विच इज द बेस्ट वे टू रीच, या मुझे फिजिकली कस्टमर के पास जाना है, या मुझे ऑनलाइन के माध्यम से उसे जाना है, या किस माध्यम को चूज करना है. ये आपको बिजनेस मॉडल पे वर्कआउट करेंगे तो ही मालूम होगा. एंड बिकॉज हियर आई वॉन्ट टू से, बहुत सारे बिजनेस कंपनीज लॉस होते हैं अपने मार्केटिंग बजट खर्चा करने की वजह से. रिसेंटली मैंने इंडिगो पेंट्स का एड देखा है जिसमें धोनी जी इज अ ब्रांड एम्बेसडर. तो उन्होंने अब उनका एड का स्ट्रेटेजी चेंज किया. यस्टरडे आई वॉज वॉचिंग एन एड ऑन द सोनी सब बिकॉज माई मदर वॉचेस तारक मेहता का उल्टा चश्मा. शी इज ऑफ 70 ईयर्स ओल्ड एंड शी इन अ डे हर सोर्स ऑफ एंजॉयमेंट इज दिस तारक मेहता का उल्टा चश्मा. एंड बापू जी एंड अदर कैरेक्टर्स गड़ा जेठालाल एंड भिड़े ऑल दिस कैरेक्टर्स शी एंजॉयज वॉचिंग. तो मैं भी बैठ के मेरे मदर के साथ बैठ के देख रहा था बिकॉज शी टोल्ड दैट यू आर सो बिजी इन योर कोचिंग दिस यू आर नॉट एबल टू स्पेंड योर टाइम. सो आई हैपन टू सिट विद हर एंड वॉज वॉचिंग अ तारक मेहता का उल्टा चश्मा एपिसोड. एंड देन एन एड केम इंडिगो पेंट्स का. वहां पर उसके पीछे पेंटर लोग वॉज डांसिंग एंड देवर प्रमोटिंग दैट ओके इंडिगो इज द बेस्ट थिंग. तो इंडिगो पेंट का पहले का एड अगर आप देखेंगे 2 साल पहले, देर देवर टारगेटिंग अ कपल वाइफ एंड हस्बैंड गोइंग टू सम अदर प्लेस, देवर वॉचिंग अ वॉल. तो इंडिगो पेंट को अभी समझ में ये आ गया है कि मेरा निश कस्टमर कपल नहीं है, मेरा निश कस्टमर पेंटर्स है. बिकॉज दे विल सजेस्ट दी के पेंटर बताएगा सर ये पेंट आप लो इंडिगो का, नेरोला का मत लो सर, मैंने बहुत जगह मैंने पेंटिंग किया है वो निकल जाता है. तो उसने आइडेंटिफाई किया है कि मेरा निश कस्टमर पेंटर्स है, ना के हाउसवाइफ या कपल, क्योंकि वो इन्फ्लुएंस कर रहे हैं एंड कंज्यूमर के. सो यस्टरडे आई हैपन टू कम दिस एंड ये मैं इजीली आइडेंटिफाई इसलिए कर चुका हूं बिकॉज आई वर्क ऑन अ बिजनेस मॉडल. सो वो आफ्टर 2 years स्पेंडिंग लॉट ऑफ बजट ऑन अ टीवी चैनल्स, यू नो हाउ मेनी क्रोर्स ऑफ रुपीज दे हैव गिवन टू द ब्रांड एम्बेसडर. They flopped. They came with a new strategy, identified the new customer, that painters are their niche customer, and that's how they got it. I hope you are able to get the clarity on this. Know from where you can generate revenue. ये business model में अगर आप काम करेंगे आपको ये पता चलेगा कि आपका revenue कहाँ से आता है. What resources are required? कि आपको कौन से रिसोर्सेस आपको लेना है और कौन से रिसोर्सेस आपको नहीं लेना है. आप ऐसे रिसोर्सेस पे पैसा ब्लॉक नहीं करेंगे जो आप बाहर से आप हायर करके भी उसे कर सकते हैं कम पैसे में. वेर यू कैन हायर समबडी एंड यू कैन यूज इट विद अ लो कॉस्टिंग, आपका प्रोडक्ट का कॉस्टिंग कम हो जाता है. एंड You will identify who are your main business partners, who are your main vendors, कौन आपके vendors है, कौन आपके suppliers है. You get a clarity on a cost of the business also. आपका costing business कहाँ पर आपका पैसा खर्चा ज्यादा हो रहा है, कहाँ से आपका पैसा कहाँ पर ज्यादा जा रहा है, अगर ये business model पे आप workout करेंगे तो पता चलेगा. I hope I have given the clarity. You got the clarity on this. If you got the clarity, please type clarity in the chat box or you can unmute and say. Now I would want to introduce my course
This is a 360 degrees transformation workshop. This course is for 7 days, where you will be getting 20 videos to make a business model. You will be getting a business model template where you will be using it every time on your mobile, on your laptop, and you can operate your business from there, even at home. Aap ghar baithe bhi aapka business sambhal sakte hain. You can operate the business. I can share a business model template with you. For those who are want to go with 360 transformation workshop, and we will have one-on-one consultation for four days in these seven days. We will have 4 one-on-one consultation where I will be discussing exclusively on your customized business solution. I will not be discussing on a general topic. I will only discuss about aapke business ke liye kya ho sakta hai, kaisa business model ban sakta hai. We will discuss only those things with you in one-on-one consultation, and we will make a best of the best business model for you to become how to generate a 10x. It is, you will definitely going to have a transformation. You will be having a lifetime membership with us, and anytime you can join any of our courses with the very reasonable prices. And another thing, you will be a part of our Elite Business Community Club. Elite Business Community Club, where in your business you need certain requirement, you want to have certain resources. Hamare Business Elite Community Club mein aapko kuch zarurat hai ki vendor, aap Mumbai mein hai, aapko Hyderabad se kuch requirement hai, to hamara training group mein, Elite Crew mein Hyderabad se koi business community hai, you can take help from him. We will create, or we are going for international exhibitions jo hote hain, wahan se business ke ideas milte hain. We will plan together and we will go, we will block the group tickets where the costing will be less. Agar aap akele jayenge future mein business ki meetings ke liye, exhibitions ke liye, you may have to shell out lot of money. So you will be the part of an Elite Business Community Club. So these are the things, 360 degrees transformation workshop, which is for 7 days workshop. You will be offered 20 videos, and the business model template will be given to you, where you will be operating from your home, from your phone, from your laptop, and you can operate the business from any part of the world. And I assure you, and I will be giving you one-on-one consultation, which will be exclusively dealing about your problem, about your business. And believe me, this 360 degrees transformation mein aapko 7 days mein aapka ek foundation banega aapke business ke liye. Pichle 5-6 saal se aapka business grow nahi ho raha hai. 7 days ke baad you will see the effect. 3 saal se aap apne aapko salary nahi de pa rahe the. After attending this 7 days workshop, you will be able to get a confidence that yes, from today onwards, I know how much amount I can take it for next 6 months. So we will be planning the, what are the things that you will be learning in this transformation course, 360 degrees transformation workshop. It is not a course, it is a workshop. Ye workshop hai, yahan par workshop, jaisa automobile ka workshop hota hai, wahan par denting, painting, servicing hota hai, yahan par bhi aapke business ka denting, painting, servicing hota hai. And what you will be able to achieve through this 360 degrees transformation workshop. 360 degrees transformation workshop mein aapke smart goal setting hote hain. There is a scientific way of setting a goal. Aapko smart goal ka matlab to malum hai ki it is a smart, specific, measurable, achievable, realistic, time bound. But isko kaise aap rakhna hai? Yahan par 360 degrees mein, when I say 360 degrees, after 7 days, you will, I guarantee you, you will say, yes, I have laid a foundation for my 360 degrees transformation of my business, my life, with the scientific procedure of 30-60-90 rule. Ye rule pe hum kaam karke humare smart goals ko set karenge. And 360 is workshop mein, you will be achieving the clarity on your activity. Aapko kya activity karni hai, kya activity aapko key partner se lena hai, kya activity aapko
नहीं करनी है. यू विल बी हैविंग अ क्लैरिटी आफ्टर दिस 7 days ऑफ वर्कशॉप. यू विल बी डिफाइनिंग योर वैल्यू प्रोपोजिशन. आपको वैल्यू प्रोपोजिशन कॉपी नहीं करना है, आपका बिजनेस के एनालाइज करेंगे साइंटिफिक वे में. हम एनालाइज करके एक वैल्यू प्रोपोजिशन बनाएंगे. जैसे मेरा कोर्स एक वैल्यू प्रोपोजिशन देता है, वैसा जैसा 5 years बिजनेस के लिए अलग से वैल्यू प्रोपोजिशन है. दे कैन स्केल अप, दे आर नॉट एबल टू स्केल अप, दे कैन स्केल अप. जो 2-3 साल से अपने आप को पे नहीं कर रहे हैं उनके लिए वैल्यू प्रोपोजिशन है. दे विल स्टार्ट अर्निंग मनी फॉर देमसेल्फ अलॉन्ग विद गिविंग सैलरीज टू देयर एम्प्लॉइज. जो स्टार्टअप है उनके लिए मेरा वैल्यू प्रोपोजिशन है, दे कैन सेव लॉट ऑफ मनी ऑन बिकमिंग लॉस बाय वर्किंग विद माय बिजनेस मॉडल. और जो जिसके पास आइडिया है, जो कंसल्टेंट है, जो कोच है, वो अपने कस्टमर को जो डिस्काउंट पे डिस्काउंट दिए जा रहे हैं वो दे कैन अवॉइड इफ दे वर्क ऑन दिस बिजनेस मॉडल. इफ यू आर ए कोच, यू कैन give coaching to a right segment of customers through right channel and through right customer tactics. आप relationship tactics से आप revenue generate कर सकते हैं. And you will be in the rat race. You will not be in the rat race of giving discounts. Best and most, आप you will be able to identify your niche customers segmentation through scientific procedure. It is not that you go and do the Google search. I am in the so-and-so business. Who are my right customers? Google will tell you based on that its finding, but not on your finding. So, यहाँ पर हम scientific procedure के use करेंगे और आपके customer segment को define करेंगे. And you will be also getting best and most effective channels to reach your customers, customized to your niche. ऐसे नहीं कि एक coach ने ऑनलाइन फेसबुक पे ऐड चला रहा है, इंस्टाग्राम पे ऐड चला रहा है, यूट्यूब पे चला रहा है, आपको भी उस पे करना है. नहीं, यू हैव, बिकॉज आपका कोर्स, आपका जो कंटेंट है वो कैसे वैल्यू प्रोवाइड करता है, किस कस्टमर को वैल्यू देता है, इसके अनुसार ही हमें वो माध्यम को चूज करना है. तो वी विल कस्टमाइज इज एज पर योर निश कस्टमर एंड वी विल फाइंड आउट वॉट आर द बेस्ट वे टू हैव अ कस्टमर रिलेशनशिप एक्टिविटीज. ऐसे क्या एक्टिविटीज हैं जिससे हमें कस्टमर रिलेशनशिप मेंटेन कर सकते हैं. एंड आइडेंटिफाई ए सूटेबल रिसोर्सेस. आपको हर रिसोर्स को अपनाना नहीं है, आपको जो एक्टिविटीज रिसोर्सेस की है, जो मेन है, वही आपको इसमें करना है. एंड यू शुड हैव अ ट्रस्टेड की पार्टनर्स. सो दिस इज व्हाट यू विल बी गोइंग टू लर्न 360 डिग्रीज ट्रांसफॉर्मेशन वर्कशॉप में. 7 days का वर्कशॉप है, 20 वीडियोस है, बिजनेस मॉडल टेम्पलेट है, 1-on-1 कंसल्टेशन है, वेयर वी विल बी टॉकिंग ओनली अबाउट योर एक्सक्लूसिव बिजनेस प्रॉब्लम्स, आइडेंटिफाइंग योर वैल्यू प्रोपोजिशन, आपके कस्टमर सेगमेंटेशन, आपका चैनल्स, आपका रेवेन्यू मॉडल, आपका कॉस्टिंग मॉडल. हम ये इस पे एक्सक्लूसिवली डिसाइड डिस्कस करेंगे. एंड यू विल बी हैविंग अ लाइफ टाइम मेंबरशिप वेयर यू कैन ऑप्ट आवर कमिंग फ्यूचर कोर्सेस at a very reasonable price. And you will be a part of an elite business community club. Anywhere, any part of India you need help with regards to your business, you can take help of our elite business community club. So this comes with the pre-launch offer of 6,999 rupees. Ladies and gentlemen, in 7 days you need to send, but what you are going to gain, you are going to gain a lot of things. You are getting a clarity, you are getting a value proposition where you will be immediately transforming your business to 10x. You will be laying a foundation where you have an, aapko yahan par confidence milega ki yes, now the business model that I am working on is the right business model. Wo aapka fear jo rehta hai ki bhai mere ko customer kahan se lana hai every time. I need not to work for a customer. Amazon never works on its customer. It will never worry about its customers. It tries to provide right value proposition through its CRM activities. So, ladies and gentlemen, this is my course. And coming to, as I promised, self-evaluation. As I promised you that when you are investing time till end of this presentation, as I said, there were 17 members in the beginning, now 12 members. That shows that you are a serious about your business. You are
really an action takers. In this self-evaluation, you can evaluate, you can write it down on your book, these questions and answer yourself. The first question is, do you have a clarity on your business? अगर आपको business पे clarity नहीं है, ये it's inherited business है, आपके आपके पिताजी ने किया है, आपके ये family business है, इसलिए आपने इसको एक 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 कल्चर के जैसा आपने इस बिजनेस को अपनाया है, यू डोंट हैव अ क्लैरिटी, देन यू नीड टू हैव अ क्लैरिटी ऑन योर बिजनेस. यू नीड टू हैव व्हाट इज योर की एक्टिविटी. आपको ये डिसाइड करना है आप कि आपका की एक्टिविटी क्या रहेगा. इफ यू हैव गॉट समथिंग फ्रॉम दिस वेबिनार एंड व्हाई यू वांट टू डू बिजनेस इन दिस पर्टिकुलर प्रोडक्ट. आप क्यों ये कस्टमर ये प्रोडक्ट क्यों बेचना चाहते हैं, क्यों ये सर्विस प्रोवाइड करना चाहते हैं, क्यों ये सॉफ्टवेयर आपने किस वजह से आपने ये सॉफ्टवेयर को डिजाइन किया है, या आप ये कोचिंग दे रहे हैं, ये व्हाट इज दैट व्हाई यू आर गिविंग दिस कोर्स, यही कोर्स क्यों किस वजह से, व्हाई दिस की. एंड डू यू बिलीव योर सेल्फ, आप अपने आप में विश्वास रखते हैं या नहीं. अगर आप अपने आप पे विश्वास रखते हैं, देन आर यू एन एक्शन टेकर. आप जब भी अपॉर्चुनिटीज आते हैं तो आप क्या एक्शन लेते हैं. आर यू ए रिस्क टेकर, क्या आप रिस्क लेते हैं. डू यू प्रिफर मनी ओवर अ टाइम, क्या आप पैसे को प्रिफर करते हैं टाइम के ऊपर. देन बेस्ड ऑन दिस इट डिफाइंस दैट व्हाट यू नीड टू बी. अ ट्रू बिजनेस मैन हु इज अ किंग, ही ऑलवेज प्रिफर टाइम ओवर मनी. पैसा आ जाता है लेकिन टाइम नहीं आता है. आर यू अ किंग ऑफ योर बिजनेस. Ladies and gentlemen, once again, I am showing 360 degrees transformation workshop, 7 days workshop, 20 videos, business model template. Every time you can work, one-on-one consultation, lifetime membership, elite. I am not selling this. This is only a pre-launch offer. Mera jab course launch hoga, isse bhi jyada price rahega. Because I know the value proposition that I am going to give it to my customers, because the business model jo work karenge, they can save lot of money on the costing side, and in the and simultaneously they can generate lot of revenue by adopting a right customer segment, right channels, right customer CRM activities, right value proposition. They can get lot of revenue, they can quickly grow in their business. So I'm looking forward. This is my launch, pre-launch price. And the price will be definitely going to be high when I launch this. If you want to block this, please block this. Who are interested, please tell me who are the interested. Any question and answers and suggestions, you are welcome, ladies and gentlemen. Sir, I am done with it. Salman sir. Yes, Abdul ji, very nice presentation. Ab hum feedback le lete hain yahan par. Yes, Rajiv ji. Sir, the content was good. Nice presentation and a nice attempt, definitely. But sir, feedback dena hai, so I have to also give you the critical points which I felt. Am I allowed to do so? Yes, you are most welcome. Okay. Sir, the presentation was too lengthy. Yeah. आपको ये टाइम बहुत देखना है. Please don't take it otherwise, Abdul ji. My goal is because we are trying to improve each of us. Yes. Okay. तो दो घंटा शायद मैं नहीं बैठ पाता आज. Okay. Because community में है तो एक दूसरे की हौसला अफजाई करनी है तो बैठना भी जरूरी है. जी. तो वो एक चीज, it was too lengthy. दूसरा मेरे को लग रहा था यू आर गिविंग मोर ऑफ ए एड ऑफ एप्पल या ओला का, ऐसा मेरे को फील हुआ. ओके. आपका आइडिया अच्छा था बट क्या हो रहा था, मेरे को ऐसा लगने लग गया एक लेवल के बाद. ओके. देन व्हाट आई फेल्ट लैगिंग हियर वाज, सर आपने एनरोलिंग क्वेश्चंस ही नहीं किए थे पहले. You were not able to enroll us into your webinar before. जैसे कल build up हो चुका था already आपके webinar का, तो we were there, we were expecting some things here.
वो मॉडल शायद हमको यहाँ नहीं मिला, मेरे को नहीं मिला एटलीस्ट. डेफिनेटली यू हैव डन अ लॉट ऑफ रिसर्च ऑन योर वर्क एंड द रिसर्च इज शोइंग अप. आपको इसको क्रिस्प रखना पड़ेगा सर, बिकॉज आज की डेट में ना इतने वेबिनार्स हो रहे हैं, लोग दो घंटा नहीं बैठने वाले. ठीक है, तो दैट इज वन एस्पेक्ट. क्लोजिंग में सर थोड़ा सा आप लड़खड़ा रहे थे, लड़खड़ा गए. डेफिनेटली आपने आज वेबिनार में जो क्राउड आती है ना सर, उनको एक ऑफर तो चाहिए स्पेशल. तो मैंने दो घंटा दिया, मेरे को एक स्पेशल ऑफर तो चाहिए. भले ही आप उसको पहले ही ज्यादा बता के थोड़ा कम दो, दैट इज द नॉर्म ऑफ द बिजनेस नाउ. तो वो करना ही पड़ेगा आपको. एक सिंगल प्राइस में शायद यू मे नॉट गेट द रिक्वायर्ड क्लाइंटेल एक बार में. और सर रिपीटेटिव थोड़ा ज्यादा लग रहा था मेरे को. एग्जाम्पल्स में प्रॉब्ली क्रिस्प और थोड़ा शॉर्ट कर सकते तो और बेटर हो जाता. बट बिलीव मी, आपका फर्स्ट अटेम्प्ट जो यहाँ पर है, ब्यूटीफुल अटेम्प्ट, बहुत बढ़िया अपने मतलब चीजों को कोशिश करने के लिए. और एंगेजमेंट थोड़ा ज्यादा बढ़ाइएगा सर, दैट विल गिव यू मोर यू नो आईबॉल्स एंड ऑल्सो पीपल विल बी मोर ये. एंड एक और सर, आपने क्लैरिटी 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 पूछा सबको. इट इज गुड यू आर आस्किंग देम वेदर दे हैव बीन एबल टू कनेक्ट. सर एक ही वर्ड मत यूज करिए, कभी उसको बोलिए एस यूज करिए, कभी सी यूज करिए. तो यू नो दैट विल मेक देम चेंज देयर माइंड. और नहीं तो एक ही माइंड पैटर्न में आ जाएगा, टाइपिंग के वक्त सीधा सीएल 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 मारना है टाइप्स. ओके, तो दैट विल आल्सो हेल्प यू. अगेन आई एम नॉट अ जज ऑफ व्हाट यू आर डूइंग, यू आर डेफिनेटली डूइंग अ वेरी गुड थिंग. बस थोड़ा सा और क्रिस्प एंड फाइन हो जाएंगे ना सर, आपको बहुत जल्दी क्लाइंट की लाइन लग जाएगी आपको. Thank you, sir. Thank you for giving me an opportunity to give you this feedback to you. Thank you very much, Raju ji. I'm really grateful to you. Thank you very much. Ram Prakash ji. हाँ नमस्कार. ये भी प्रोग्राम बहुत बढ़िया था और आपको ये प्रोग्राम देने के लिए बहुत बहुत बधाई. आप शुरू से लेकर के आखिर तक बिल्कुल एनर्जेटिक थे. हाँ एनर्जेटिक थे. आपने बहुत सारी चीज़ों का इनपुट दिया है आपने, और हमारे लिए तो बहुत अच्छी चीज़ थी. हम लोगों के लिए भी बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं कि जो जो बहुत ही ज़्यादा न्यू है. और आपने इसमें बहुत सारी चीज़ों का परफॉर्मेंस के बारे में बताया, अपने रिलेशनशिप के बारे में बताया आपने, और आपने आपने इसमें मतलब जितना आपने MBA का जो एक जिस्ट था ना, वो आपने इसमें इनपुट देने की कोशिश करी थी. आई एग्री कि भाई थोड़ा सा ये बहुत बहुत लेंथी था ये, और अगर इसके लिए एक लैंडिंग पेज बन जाता एक, और उसमें पिक्टोरियल्स थोड़ा आ जाते जाकर के, तो थोड़ा अट्रैक्टिव और बन जाना था इसमें, क्योंकि पिक्चर्स स्पीक्स मोर देन वर्ड्स. यस आई एग्री ऑन दैट. तो ये चीजें थोड़ा सा आनी चाहिए. तो एक आप लैंडिंग पेज इसको बनाइए और लैंडिंग पेज के हिसाब से ही डिलीवर करिए सर आप अपने अपने लेक्चर को. तो एक तो वो कंसाइज हो जाएगा और एक अट्रैक्टिव हो जाएगा और वो टू द पॉइंट हो जाएगा सर. ओके सर. तो आई थिंक सर दिस विल हेल्प यू सर एंड वी टू. और आपने ये सारी चीजें इन्फॉर्मेशन हमको दी हैं, ये बहुत अच्छा लगा मुझको तो बहुत ही अच्छा लगा. आई अप्रिशिएट योर एफर्ट्स एंड अप्रिशिएट योर जील एंड एनर्जी. Best of luck and good wishes. Thank you very much, Ram Prakash ji. आपको कुछ value मिला है इस program से? आपको लगा कि ऐसा कुछ आप implement कर सकते हैं? जब मैं आपका software देखूंगा मैं, तो मैं उसको देखूंगा कि मैं इसमें कैसे कर सकता हूँ. और ease of doing हो सकता है इसमें. Yes. ये सारी चीजें मैं देख रहा हूँ, जो आप जो सॉफ्टवेयर जो आप डेवलप कर रहे हैं उसमें और मोबाइल में आप कर रहे हैं, तो ईज ऑफ डूइंग का एक्शन हमको दिखाई दे रहा है कि हम लोग इसको कर सकते हैं और हम लोग कनेक्ट कर सकते हैं इसको. This was the input I find. Thank you very much, Ram Prakash. Yes, आपका प्रोग्राम बहुत अच्छा था. इसलिए कंटेंट बहुत अच्छा है और पॉइंटर्स बहुत अच्छे हैं कि आपको जो क्लैरिटी बताई आपको, एक्टिविटी का क्लैरिटी होना चाहिए, रिसोर्स का होना चाहिए, फिर पार्टनर्स का क्लैरिटी होना चाहिए. और लेकिन जो राजीव जी ने बताया फीडबैक एग्जैक्टली मेरे वही हैं, क्योंकि यहाँ पे ना कंटेंट जो है आपको क्लोजिंग भी करना होता है, डेढ़ घंटे से ज्यादा ऑडियंस नहीं बैठ सकती है, तो रिपीट हो रहा था. ये बात सही है, कई बार रिपीट हुआ और कई तरीके से रिपीट हुआ, तो इसको कम कर सकते हैं. और एंडोलिंग पोस्टर नहीं था, ये भी सही बात है.
और कुछ ना पंचेज होने चाहिए थे इसमें प्रोग्राम में। देखिए फीडबैक देना बड़ा आसान है, जब मैं भी प्रेजेंटेशन दिया था तो वहाँ पे मैंने भी गलती की थी। और एक चीज मैं ये बताना चाह रहा हूँ कि ये जो हम सैटरडे को प्रोग्राम कर रहे हैं, इस तरह का अलग अलग लोगों का प्रोग्राम कर रहे हैं, और इससे देख के मुझे ऐसा लगता है कि ये बहुत ही अच्छी चीज हो रही है कि हम एक दूसरे से सीख रहे हैं। तो आज के प्रेजेंटेशन से मैं बहुत कुछ सीखा, और इसमें मैं यही बोलना चाहूँगा कि थोड़ा सा पंचेज हो, थोड़ा सा इनरोल करिए ऑडियंस को। और डेफिनेटली जो राजीव जी ने बताया कि ऑफर होना चाहिए, जो सर बताते हैं एमए एनयूटी जो बताते हैं, वो वाला कॉन्सेप्ट यहाँ पे यूज नहीं हुआ था कि जैसे एजेंसी नहीं क्रिएट की गई थी, और थोड़ा सा ट्रस्ट बनाने की कोशिश की जाए और ज़्यादा, तो ये सारी चीज़ें करते तो और अच्छा हो जाता। बाकी कंटेंट बहुत अच्छा है, कॉन्सेप्ट बहुत अच्छा है, मटेरियल बहुत अच्छा है, और जो सेल हो सकता है ये था मेरा। थैंक यू वेरी मच संभव कुमार जी, डेफिनेटली मैं आपके दिए हुए सुझाव पे काम करूंगा। आई विल ट्राई टू नॉट यूज रिपीटेटिव वर्क, एंड जो लेंथ है उसको भी मैं वर्कआउट करूंगा। और आपका कॉन्फिडेंस बहुत अच्छा है, कैमरा पोजीशन बहुत अच्छा है, वहां पे कोई काम करने की जरूरत नहीं, बहुत अच्छा है, लाइट वाइट बहुत अच्छी है। Thank you very much. So nice of you. Ghanshyam ji. Yes, Ghanshyam ji. Shriram ji. Yes, sir. Good morning, everyone. Good morning, Shriram ji. अब्दुल जी आपका मतलब बहुत ही अच्छा रहा, कंटेंट वाज ब्यूटीफुल, बहुत ही अच्छा कंटेंट था। बस थोड़ा शुरुआत में थोड़ा स्लो हुआ था मेरे हिसाब से, थोड़ा शुरुआत में स्टार्टिंग पॉइंट में स्लो था, फिर बाद में लास्ट एंडिंग में आपने पिच अच्छा पकड़ा हुआ है। बस वो ये है कि लेंदी है कि लोग है ना दो दो घंटे तक नहीं बैठेंगे, ये देखना पड़ेगा अपने को। आप है ना मेरे का कंटेंट ठीक था, बट आप है ना प्रेजेंटेशन में थोड़ा स्लो हुआ था स्टार्टिंग में, इसके लिए शायद ज्यादा समय लगा आपको स्टार्टिंग में, बट हाँ द कंटेंट वाज वेरी फैंटास्टिक। थोड़ा सा आपको मेरे हिसाब से वॉइस मॉड्यूलेशन में काम करना पड़ेगा, क्योंकि आपका वॉइस मेरे हिसाब से स्टार्ट टू एंडिंग तक स्टार्ट में थोड़ा स्लो हुआ, तो एंडिंग में थोड़ा सा हाई पिच रहा था, बट अपने को स्टार्टिंग में हाई पिच से काम करना पड़ेगा मुझे लगता है कि ये रहा। बट ओवरऑल और क्लोजिंग सही बात है कि पहला अपन बड़ा दिखा के उसको छोटा बताएंगे तो कस्टमर से ना ज्यादा अट्रैक्ट करेंगे ऑडियंस, राइट। तो आपने शुरुआत में ही आपने एक ही प्राइस रखा था, शुरुआत में अगर आप 50,000 का बोलते थे, फिर बाद में लोग 7,000 6,999 नाम बोलते थे ना, तो और भी अट्रैक्ट करते थे और इंटरेस्ट दिखाएंगे। बट हाँ बस यही मुझे कहना है। थैंक यू श्रीराम जी, थैंक यू वेरी मच, सो नाइस ऑफ यू। सुशील सिन्हा जी, हेलो। यस सुशील जी, आवाज जा रही है सर? आ रही है, बिल्कुल आ रही है। ये थोड़ा बारिश में भीग गया, तो तबीयत अल्लूज है सर, बारिश में भीग गया था कल बहुत ज्यादा। अच्छा अच्छा सर को पहले कांग्रेचुलेशन। थैंक यू सर, थैंक यू। सर का प्रेजेंटेशन बहुत अच्छा था, बट थोड़ा सा ध्यान देना है सर ओपनिंग स्टेटमेंट और क्लोजिंग स्टेटमेंट में, बहुत ज्यादा कुछ करने की आपको जरूरत नहीं है, और ओपनिंग थोड़ा सा आपका इनरोलिंग क्वेश्चन के बारे में थोड़ा सा ध्यान देना है आपको, और थोड़ा सा लंबा आपने खींचा इस प्रोग्राम को, इस पर थोड़ा सा आपको काम करना है, बाकी सारे बहुत अच्छा वेरी गुड। आप विशेष और एक कुछ जरूरत नहीं है, थोड़ा सा ओपनिंग और क्लोजिंग पर ध्यान दे दीजिए, अब मिडिल में थोड़ा सा कनेक्ट करने के लिए लोगों को थोड़ा सा इंप्रेस करने के लिए कुछ स्टोरी हो, कुछ ये सब थोड़ा सा डालना होगा,
तो थोड़ा और ज्यादा अच्छा लगेगा फिल्म को। थैंक यू आपके लिए, ताहिर कुरैशी जी, थैंक यू वेरी मच। सुशील सिन्हा जी, बहुत अच्छा वैल्यूएबल सजेशन दिया आपने, थैंक यू वेरी मच, थैंक यू। सबसे पहले सर को कांग्रेचुलेशन कहूंगा कि काफी अच्छा रहा, ठीक है। सर मैं सिर्फ बात करूंगा कंटेंट की, कि कंटेंट वाज गुड, काफी अच्छा है। और कंटेंट में मेरी अपनी बात करूं तो मैं खुद आज मैंने बिजनेस का रोल मॉडल बनाने वाला था कि क्या बिजनेस कैसे करना है, और ये कंटेंट मुझे काफी ज्यादा हेल्प करेंगे कि कैसे इसको यूज करना है मुझे। तो आज के दिन में जो मुझे आइडियाज चाहिए था, मुझे आइडिया यहाँ से मिल गया कंटेंट के थ्रू। फीडबैक की बात करूँ सर, फीडबैक तो ऑलरेडी मेरे से बड़े लोग हैं सर, उन्होंने एक्सपीरियंस है, एक्सपीरियंस लोग उन्होंने आपको बोला ही है, तो सर आपको उस पर थोड़ा वर्कआउट कर लेना सर, मैं आपको सिर्फ ये बोलूंगा। वरना पहले ट्रायल में आपका सर काफी बेस्ट था और अच्छा था, तो सर बेस्ट ऑफ लक फॉर नेक्स्ट आपको वेबिनार के लिए सर। थैंक यू ताहिर कुरैशी जी, मुझे खुशी हुई कि आपको यहाँ से वैल्यू प्रोपोजिशन मिला है। आई रियली विश यू ऑल द बेस्ट, थैंक यू, प्लीज वर्क आउट ऑफ द बिजनेस मॉडल। यस सर, यस, थैंक यू। यस योगिनी जी, कुछ बोलना है आपको? हाँ यस सर, वेरी गुड एक्सपीरियंस एक्चुअली, आपका रिसर्च काफी अच्छा था, ओवरऑल जो मॉडल आपने प्रेजेंट किया वो दैट वाज वेरी गुड। मोस्ट ऑफ द जो क्रक्स वाले फीडबैक्स थे वो सभी सीनियर लोगों ने दे दिए, तो मैं कुछ अलग कहना चाहूंगी। जो आपका प्रेजेंटेशन है ना, उसके करेक्शन पे और लुक एंड फील पे थोड़ा सा काम करिए। तो कहीं कहीं पे स्पेलिंग मिस्टेक तो आपने एक नोट भी किया था, चैनल का स्पेलिंग हुआ, वीडियो का स्पेलिंग हुआ, ये छोटी छोटी चीजें है ना, जब भी लोगों का फोकस मेन इससे हट जाता है तो ये सब ज्यादा बड़ा दिखने लगता है। ड्यूरेशन अगर इतना लंबा रखेंगे तो डेफिनेटली थोड़ा सा स्ट्रेच हो ही जाएगा। अभी जैसे हम लोग एक दूसरे के लिए बैठे हैं तो आई कुड अटेंड द एंटायर सेशन, बट राइटली सेड बाय मेनी ऑफ अस की 60 मिनट्स का प्रेजेंटेशन विल बी गुड, और जितना स्पीड मेंटेन कर पाएंगे ना उतना मैं ज्यादा एंगेज रहूंगी, उतना मैं ज्यादा रिस्पॉन्सिव रहूंगी। ओवरऑल कॉन्सेप्ट बहुत अच्छा आपका, रिसर्च समझ में आ रहा है कि आपने बहुत थॉट प्रोसेस मतलब थॉट्स दिए हैं आप जो प्रेजेंट कर रहे हैं उसके ऊपर। तो ये छोटी छोटी चीजों पे अगर काम करेंगे तो और अच्छा बनते जाएगा आपका वेबिनार, वेरी नाइस, थैंक यू, थैंक यू, थैंक यू। साक्षी कुलदीप जी, सर सर का प्रेजेंटेशन जब प्रेजेंटेशन तो बहुत बढ़िया था, मतलब सारी चीजें थी उसमें अच्छी, जैसे स्टार्टिंग के आपने एंगेजिंग क्वेश्चन वगैरह भी पूछे थे, इंट्रो में आपने मतलब थोड़ा सा ये हो सकता था कि अगर इमोशनल अपन उसमें ऐड कर सकते, थोड़ा सा और इमोशनल हो सकता था तो शायद कनेक्ट हो जाती ऑडियंस और ज्यादा, ये हो सकता था। और फिर जैसे वो आप चैट बॉक्स में बोल रहे थे टाइप करने के लिए, तो मतलब वो जो टॉपिक था थोड़ा सा लंबा कि आई वॉन्ट टू नो इस तरीके से, तो उसमें शॉर्ट में कह सकते थे, फिर लास्ट में आपने करना चालू भी कर दिया था कि टाइप यस के लिए सिर्फ वाई भी करो तो बहुत है, आदमी एंगेज होना चाहिए बस, क्योंकि उतना सारा कई लोग मोबाइल से ज्वाइन होते हैं ना, लैपटॉप में तो चल जाता कि साइड में कीबोर्ड है तो वहां से अपन टाइप कर लेते हैं, लेकिन मोबाइल में साइड में यहाँ से चैट को ऑन करना पड़ेगा फिर वो टाइप करते हैं, तो वो हो जाता है कि व्यक्ति फिर चैट बॉक्स में ही चला जाता है, आपकी बात को ध्यान नहीं दे रहा। तो ये हो सकता है शॉर्ट में चीजों को, नई नई चीजों को यूज कर सकते हैं, जैसे यस के लिए वाई हो गया, क्लैरिटी के लिए सीएल हो गया, या फिर ओके के लिए ओके हो गया, या मतलब कुछ और बहुत शॉर्ट चीजें अलग अलग टाइप की हम उसमें कीवर्ड्स को यूज कर सकते हैं, ताकि व्यक्ति को अलग अलग, जैसे सबसे पहले राजीव सर ने भी बताया था कि अलग चीजों को भी हम यहाँ पे यूज करें। और बाकी अच्छा था जो प्रेजेंटेशन है सर, ये जो मतलब आपका जो पीडीएफ था, पीडीएफ में थोड़ा सा कुछ अट्रैक्टिव वाली जो आपने ऊपर रखी थी लाइन, जो उसमें उसको मिडल में करके कुछ थोड़े से जैसे भी वो है फुटेज वगैरह है या कुछ ऐसा जो उस सब्जेक्ट से रिलेटेड कुछ ऐसा पिक्चर है वो ऐड कर सकते हैं उसमें सर, इमेज वगैरह कुछ ऐसा, या कुछ ऐसा बीच में ऐसा कॉन्टेंट है वो डाल सकते हैं वीडियो वाला, या कुछ ऐसा मतलब थोड़ा सा एनिमेशन वाला, उनको थोड़ा सा और अच्छा लगता है कि वो आपकी पीडीएफ से भी थोड़ा सा कनेक्ट रहेंगे, ये हो जाता है। और जैसे कि ये कस्टमर रिलेशनशिप के बाद में थोड़ा सा ऐसा मुझे लग रहा था, ऐसा पर्सनली है कि हम लोग थोड़ा सा बोर होने लग गए थे, मैं तो होने लगा था, तो वहां पे कुछ ऐसी एक्टिविटी कर सकते थे कि सभी को एंगेज करके पूछ लिया जाए सभी से, ऐसा कुछ करके कि
हाँ ये कुछ ऐसी छोटी सी एक एक्टिविटी कर सकते हैं, या फिर कुछ ऐसा अटेंशन के लिए, जैसे कल सर ने बताया था कि मैं आपको एक ऐसी बात बताने वाला हूँ, तो आदमी फिर थोड़ा सा अलग ऐसी बात बताने वाला हूँ कि जो आप तक आज तक आपने सुनी नहीं है, या आपकी लाइफ के लिए बहुत ट्रांसफॉर्मेशन हो सकता है इसमें। तो ये चीज ऐसे करेंगे तो शायद व्यक्ति का ध्यान आ जाएगी, नहीं यार सर कुछ और अच्छी बात बताने वाले हैं, तो थोड़ा सा और अटेंशन हो सकता था। और बाकी क्लोजिंग में थोड़ा सा जैसा कि सर ने भी बताया कि एक वो हो सकता है, क्या कह सकते हैं कि हमको अर्जेंसी क्रिएट जरूरी होती हर एक उसमें, क्योंकि व्यक्ति को जब तक अर्जेंसी नहीं होती ना तब तक वो लेता ही नहीं है, क्योंकि इंडिया की जो साइकोलॉजी है ना, जब हम फॉर्म भी भरते हैं तो लास्ट डेट पे ही फॉर्म भरते हैं तरीके की, अगर अर्जेंसी क्रिएट कर लेंगे तो बढ़िया हो जाएगा, और थोड़ा सा कुछ ऑफर देंगे तो अच्छा है। और जैसे आपने स्टार्टिंग में कहा था कि मैं आपको गिफ्ट दूंगा, तो कुछ ऐसा जो गिफ्ट देने वाले थे ना वो सच में करिए, नहीं तो व्यक्ति को फिर लगेगा रे सर ने तो सिर्फ एंगेज करने के लिए दिया, तो ऐसा कुछ। जी सर, जी जी ठीक है, थैंक यू वेरी मच साक्षी सिंह। तरु जी कुछ बोलना है आपको? सर साक्षी जी बोलेंगे। अच्छा साक्षी जी आप बोलिए। बहुत सारी वैल्यूज मिली है, और उसके अलावा जो सभी ने फीडबैक दिए थे वही सेम फीडबैक है, और उसके अलावा एक चीज ऐड करनी थी कि सर की जो कैमरा की लोकेशन थी, मतलब वो कैमरा ठीक था और बट बहुत ज्यादा पास था, जिस तरीके से अभी है कैमरा वो सही है तो वैसे कर सकते हैं, या फिर जैसा सलमान सर का रहता उस तरीके से कैमरा को सेट कीजिए, और बाकी सभी फीडबैक सेम है। यस तारु जी, अब्दुल भाई नमस्कार। नमस्कार तारु जी, कैसे हैं? बस ठीक है, आप कैसे हैं? बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। आप लोगों को वेरी सॉरी, आपको सब लोगों से एक ही चीज सुनने को मिली, मैं उस तरह की आपकी हिम्मत अफजाई के लिए यू हैव डन अ फैंटास्टिक जॉब, बहुत बढ़िया, इतना करने की हिम्मत लगती है, और कहाँ से गलत किया है कहाँ सही किया है उसको जानने का सिर्फ एक तरीका है, अपने टेबल पे बैठ जाइए वर्क टेबल पे और इसको देखिए, आप आपको पता चल जाएगा कहाँ इसको दुरुस्त करने की जरूरत है, कहाँ सही जा रहे हैं आपको। आप बहुत बढ़िया, आपकी आवाज में बहुत दम है, बिल्कुल सलमान भाई की तरह। मैं आपको बस भाई भाई कंपेयर कर रहा था कि सलमान भाई के भाई लगते हैं बिल्कुल आप ऐसा नहीं सर, वो तो हमारे कोच है, गुरु है। भाई बोलने में क्या गलत है जी जी, तो आप बहुत ही हिम्मत वाला काम किया है, और जो आपने पीपीटी बनाई है इसका तो आपका एक्सपीरियंस लगता है, ये महज रिसर्च की बात नहीं है, लेकिन इसने आपने इसमें बहुत ही एक्सपीरियंस हासिल किया है। आप खुद जज बनिए इसके, आप खुद जज बनिए कि कहाँ आपको दुरुस्त करना है, कहाँ रिपेयर करना है, कहाँ तब्दीली लानी है। यू कैन डू योर सेल्फ, यू कैन बी अ बेटर जज फॉर योर सेल्फ। हिम्मत रखिए, हौसला रखिए, आगे बहुत दुनिया है फतेह करने के लिए। गुड लक। थैंक यू तारु जी, थैंक यू फॉर योर एनकरेजिंग वर्ड्स, बट थैंक यू फॉर एवरीबॉडी फॉर गिविंग मी अ फेयर फीडबैक, सभी लोगों का मैं धन्यवाद करता हूं। हां सर, अब्दुल जी सेशन आपका बहुत बढ़िया था, कंटेंट एकदम यूनिक था, सबसे अलग कंटेंट था, और जितने भी लोग हमारे पैनलिस्ट हैं सब अलग अलग कंटेंट लेकर आ रहे हैं। अपना संभव कुमार जी का भी देखा था हमने, यूनिक कंटेंट था जी। अब आपको जो चीजें राजीव जी ने बताई है ना कि कुछ वर्ड रिपीट हो रहे थे, तो आपका स्क्रिप्ट मिसिंग था शायद जी जी। कल मैंने एक वेबिनार वीडियो भेजा था मेरा गुरुचरण जी के बोलने पे अपने ग्रुप में, वो देखना कि हम लोग किस तरह से उसको सेटअप रखते हैं। उसमें दो पीपीटी होती है, ऑडियंस के लिए होती है, एक हमारे लिए होती है। तो आपके जब लिखा रहेगा, जब अपने एप्पल का आईफोन का एक बार एग्जांपल डाल दिया तो वापस रिपीट नहीं होगा वो ऑडियंस के साथ में। okay. और टेस्ट मैच का जमाना नहीं है, T20 का जमाना है। सात बज के 21 मिनट हो रहे हैं और इतनी देर से कभी हमारा कोई वेबिनार चला नहीं है, और बहुत सारे लोगों को निकलना रहता है ना, तो लोग कनेक्टेड थे, अभी बहुत सारे लोग कनेक्टेड थे, उनके मैसेज मुझे भी आ रहे थे पर्सनली, और जो आप चैट करने के लिए बोल रहे थे टाइप करने के लिए, तो वो आप चैट देख रहे थे या नहीं देख रहे थे? देख रहे थे सर। तो आप हाँ, तो वहां पर आपको क्या करना है, चैट देख रहे थे तो उनका नाम को एक्नॉलेज करना था आपको। ओके कुलदीप जी, थैंक यू वेरी मच, थैंक यू राम जी,
बहुत बढ़िया ऑडियंस है, थैंक यू वेरी मच, तो उनको अच्छा लगेगा ना। तो यहाँ पे इनके साथ हमारा कनेक्ट नहीं हो रहा था। एक और चीज मैं बता दो, कितना भी अच्छा कंटेंट रहने दो, कितना भी अच्छा कंटेंट रहने दो, कितना भी अच्छा प्रोडक्ट रहने दो, हम यही चिल्लाते के बोलते हैं मेरा प्रोडक्ट बहुत अच्छा है, मेरा प्रोडक्ट बहुत अच्छा है, फिर भी फाइनली पैसे नहीं बना रहे। तो आपको सेलिंग स्किल्स पे काम करना है। जिस आदमी ने सेलिंग स्किल्स पे काम नहीं किया ना, वो आदमी स्ट्रगल करेगा। समझ में आ रहा है? जी हाँ जी हाँ। ये एकदम यूनिक कंटेंट है, इसकी जरूरत है लोगों को, हर बिजनेस की इसकी जरूरत है जी। और चैट में श्रीराम जी ने लिखा था आई एम इंटरेस्टेड, अगर आप देखोगे जब आपने ऑफर डाला था ना, तो अपने को देखना है कौन इंटरेस्टेड है, क्या सारी चीजें हो रही है, उसको बंदे को पकड़ना है अपने को जी। तो हमको क्या करना है, हमको क्लोजिंग पे बहुत फोकस करना है। मेरे वेबिनार में जब लोग मीमी करके टाइप करते हैं ना लास्ट में क्लोजिंग के लिए जी, और उसमें से 5-6 लोग या 10 लोग जो भी है पेमेंट कर देते हैं, बाकी 5-6 या 10 लोग जो पेमेंट नहीं करते हैं, तो हम चैट बॉक्स में चैट निकालते हैं उनका जी, और देखते हैं किसने रिस्पॉन्ड किया है, और नेक्स्ट डे दीपाली उनसे कनेक्ट हो जाती है फिर। ओके, इसी वजह तो ये अपने को ऑडियंस को स्कैन करना बहुत जरूरी होता है। समझ में आ रहा है? जी जी। तो आपकी अपने शिकार पे नजर होना बहुत जरूरी है, आप खाली देते रहेंगे तो वो हो जाएगा ना। जी जी सर। टाइगर क्या करता है, हिरण का झुंड है, जो झुंड पे नजर पहले बैठ के एकदम दूर से देखते रहता है उस पर, फिर देखता है हिरण का बच्चा बाहर बार बार निकल कर आ रहा है, उसका साइज देखता है, बोलता है ये 2 दिन से भूखा, मेरा पेट भर जाएगा इसे, और बराबर उसी शिकार पे वो लगता है पीछे अपने जी। तो मैं ये बता रहा हूँ क्लोजिंग के, अभी जैसे इसमें 5-6 लोग रिस्पॉन्ड कर रहे हैं, तो ये 5-6 हॉट ऑडियंस है, इनसे अपने को कनेक्ट बनाना है जी। तो ये सारे लोगों को काम आएगा अपने को, जो चीज बताई। वेबिनार तो बहुत अच्छा था आपका, कंटेंट बहुत अच्छा था, और फीडबैक तो आपको मिली गया, वो सारे फीडबैक को पॉजिटिव लेना है अपने को। जी जी सर, मैंने नोट नोट भी किया है बहुत सारी चीजों को। राइट, और टोडो जी ने जो बोला आपको रिकॉर्डिंग देखने के लिए, तो रिकॉर्डिंग आपको मिल जाएगी, वो आपको देख के आपको फिर आइडिया हो जाएगा उसमें से, है ना। कॉन्ग्रेचुलेशन, आपका वर्जन 1 तो आ चुका है, वर्जन 2 बहुत बेस्ट जाएगा आपका, नो डाउट इसमें। डेफिनेटली सर, इंशाल्लाह। तो इसको हम लोग फिर यहाँ पे एंड करते हैं वेबिनार को। यस सर। और कल हम लोग सेम टाइम पे मॉर्निंग मिलेंगे, और आज शाम में 7 बजे मिलेंगे हम लोग। राइट सर, ठीक है। घनश्याम जी कुछ बोल रहे हैं आपको? ओके, तो यहाँ पर हम इसको एंड करते हैं। Yes, thank you once again. Yes. Thank you, sir. Thank you very much. Thank you. Yeah. Great. All the best. Great, sir. Thank you, sir. Thank you.